just to be on the same page with everyone, what we are doing is this is a 5-day Python course, and in this course, in 5 days, we would be covering concepts like ranging from the beginner level to the intermediate level. And the best part is that at the end, we would also be working on some mini project, so that everyone, each one of us will be working on that. And there's also a mix of theoretical concepts that are being taught in the course, as well as the practical aspect. So we would be covering both the scenarios, both the extremes. And moreover, there are two instructors in the course, plus there are two TAs. TAs meaning teaching assistants. So you can direct your queries around anything around the course content, as well as for anything that is related to the assignment that was given. So very fast, I'll come to the assignment. So who all did the assignment? Just a acknowledgement in the chat window, if we can share who all were able to do the assignment with the help of TA or by themselves. So who all have completed it? And the TAs would be monitoring so that someone who has not completed, he doesn't write here. Okay. Very good. So Amrit has created a list as well. So that's great. We are cross checking here. And I hope if anyone would have faced any issue around the assignment, so he would have reached to the TAs or his doubts would have been solved. So anyone who is left like with his doubts or anything that's pending, so you can anyways connect with the TAs after the session. So the whole concept of assignment is that whatever we are teaching in the classroom, to reiterate over those things and go even a step further, you are given the assignment, and each one of us like can connect with TAs anytime and get like clear our doubts around the course as well as for the assignment. So today what we would be having, we would be having a very exciting session. Again, we would be playing around with Python. And जिस तरीके से कल बताया था, what we would be doing is we would be articulating things. ऐसा नहीं है just we are not now after this Python course, what we aim for is हम लोग ऐसे नहीं है जो int a, int b, a, b ऐसे कोई भी variables use करेंगे. We would produce the code which looks at professional level, कि किसी को लगे कि हाँ इस बच्चे ने या इस college के student ने, school के बच्चे ने एक अच्छा code लिखा है. He knows how to write good code, not just coding. Coding नहीं important है, coding तो हर कोई कर लेता है, Google से copy किया और अपने notebook में paste किया, वो कोई भी कर लेगा. But एक अच्छा code Google से identify करना, जो कि आपको लगता है मैं अपने code में fitting करूं, वो भी एक talent है. ऐसा नहीं है कि कोई भी code उठा के मैं अपने code में fit करता हूं. I know professionals, चाहे even जो Google पे काम कर रहे होते हैं, even who are in Google, those people as well use Google for coding. सो ये तो एक ट्रेंड है, एंड गूगल एज अ टूल इज वेरी बेनिफिशियल, कि हम लोगों को स्टैक ओवरफ्लो और इन सब जगहों से, गिट से, वी कैन कॉपी पेस्ट कोड, बट वो कोड ढूंढना विच इज बेस्ट फिट्स आर रिसोर्स, आर इनपुट, एज वेल एज जो कि सिंटैक्टिकली कन्वेंशनली अच्छा हो दिखने में और बाद में भी मुझे समझ आए, इस तरीके का कोड हमेशा लेके चलना है. तो मैं क्या करूँगा, जल्दी से आप लोगों को एक बार कल के कॉन्सेप्ट आप लोगों से मैं खुद रिवाइज करना चाहूंगा, सो दैट मैं कुछ ना भूल जाऊं कि कल हम लोगों ने क्या क्या किया था. तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, गूगल कोलैब. सो कैप्स लॉक बंद करना होगा, और ये क्या हो रहा है, सो वी हैव समथिंग इन द चैट. ओके, आई एम नॉट ऑडिबल. One second, let me check. Pushpika. So everyone else, am I audible? It's clear or? Yes, you are audible. Okay, great. And moving forward, so the first thing which we do is, what we go to is Google Colab. So ये हमारा software है
जो कि हम यूज करेंगे। गूगल ने ये प्रोवाइड किया हुआ है, फ्री ऑनलाइन रिसोर्स है, एंड वी वुड बी यूजिंग दिस गूगल कोलैब फॉर ऑल आर असाइनमेंट्स, फॉर ऑल आर कोर्स वर्क। और इसमें कि पहले हम लोगों ने कल भी देखा, सो दिस इज द इनिशियल स्क्रीन, वी कैन ओपन अ न्यू नोटबुक और वी कैन स्टार्ट विद द प्रीवियस वन। तो कल वाली नोटबुक को ही एक बार गो थ्रू कर लेते हैं, जो हमने कल जिस जो बनाई थी, जो यूज करी। और इसमें हम लोगों ने सबसे पहले जो कॉन्सेप्ट स्टार्ट किया था, कौन बताएगा मेरे को जल्दी से, क्या क्या कॉन्सेप्ट हम लोगों ने कल कवर करे? चैट स्क्रीन पे आपका टाइम शुरू होता है अब। प्रिंट, हेलो, तो वेरी गुड दीपिका, वेरिएबल्स, वेरी गुड नम्रता, हेलो वर्ल्ड, कमल दुआ के पास आया है, ऑपरेटर्स, डेटा टाइप्स, वेरी नाइस। और कुछ तो नहीं कवर किया? इफ एल्स, वेरी नाइस। ऑपरेटर्स, कंपैरिजन, कंडीशनल स्टेटमेंट्स, ठीक है। सो आई थिंक आप लोगों को अभी तक याद है अच्छे से कि कल हम लोग कहाँ पे थे, नेस्टेड इफ भी बोला किसी ने। सो ये हम लोगों ने शुरू किया। प्रिंट हेलो, इसको सेल कहते हैं गूगल कोलैब में, ये एक सेल है, इसके अंदर आप जो भी लिखेंगे ये पीछे पाइथन के इंटरप्रेटर के पास जाता है, जो कि पाइथन इंटरप्रेटर इसको समझ के आपको आउटपुट रिटर्न करता है। तो इस लाइन ऑफ कोड में मैंने क्या लिखा है, प्रिंट करो हेलो वर्ल्ड। तो फॉर दो स्टूडेंट्स जिन्होंने आज ज्वाइन किया है, अगर आप लोगों को कुछ दिक्कत हो रही है, कुछ समझ नहीं आएगा, तो आप लोग हम लोगों से वी कैन शेड्यूल अ डिफरेंट सेशन एज वेल, जिसमें कि स्पेसिफिकली वी कैन कनेक्ट विद यू पीपल। तो आज अगर कुछ नहीं समझ आता तो आप चैट विंडो पे तो एनी टाइम कनेक्ट कर सकते, बट जो कल कवर हुआ है वो हम फिर से भी कवर कर लेंगे आपके लिए, इफ इन केस द नीड अराइजेज। तो प्रिंट हेलो वर्ल्ड किया तो मेरे को इंटरप्रेटर ने आउटपुट दिया, यहाँ पे आउटपुट आता है हेलो वर्ल्ड। अब किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, सॉफ्टवेयर, इन सब का बेस क्या होता है? इनका बेस होता है डेटा। अब डेटा जब तक नहीं होगा तब तक हम उस पर मैनिपुलेशन नहीं कर पाएंगे, मैनिपुलेशन नहीं कर पाएंगे तो आगे हम यूजर को क्या दिखाएंगे? तो डेटा, अब क्योंकि एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में बहुत जो यूजर है वो अलग अलग टाइप के डेटा से डील कर सकता है। जैसे रेलवे का सिस्टम है, तो रेलवे वाले को, रेलवे का जो सॉफ्टवेयर डेवलप होगा टिकट वाला, उसमें डेट ऑफ बर्थ चाहिए होगी, तो वो एक डेट तरीके डेट है। एज चाहिए होगी, वो एक इंटीजर वैल्यू है, लेट से ले ली। उसको स्टार्टिंग स्टेशन चाहिए होगा, एंड स्टेशन चाहिए होगा, ये स्ट्रिंग हो गई। फिर उसको ये चाहिए होगा किस दिन करना है उसने जर्नी। तो वो ऐसे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के डेटा है, तो हमने उसके कॉरेस्पॉन्डिंग डिफरेंट टाइप के डेटा टाइप्स डिफाइन करे हुए हैं हर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ने। सो फर्स्ट वन इज इंटीजर, देन फ्लोट, देन वी हैव स्ट्रिंग। स्ट्रिंग भी दो तरीके की, सिंगल लाइन स्ट्रिंग एंड मल्टी लाइन स्ट्रिंग एज वेल। तो ट्रिपल कोट्स में जब भी हम डालते हैं तो हम मल्टीपल लाइन की सिंगल एक स्ट्रिंग बना सकते हैं। देन वी हैव कॉम्प्लेक्स नंबर, देन वी हैव फ्रैक्शंस। हम फ्रैक्शंस भी पाइथन में यूज कर सकते हैं। क्यों यूज कर सकते हैं ये भी कल हमने बताया था। देर माइट बी अ केस कि आप कोई रॉकेट बना रहे हो, कल को जाके आप डीआरडीओ के लिए काम करते हो, इसरो के लिए काम करते हो, तो और आप ऐसी कैलकुलेशन करते हो 0.1 + 0.1 + 0.1। तो जब मैं ये कैलकुलेशन करता हूँ तो पाइथन, क्योंकि 0.1 फ्लोट टाइप का है और वो एग्जैक्ट रिप्रेजेंटेशन उसकी बाइनरी फॉर्म में नहीं कन्वर्ट हो पाती है, तो इसलिए पाइथन को ये अप्रोक्सीमेशन करनी पड़ती है। तो जब मैंने ये देखो 3 ऐड करे तो इसका रिजल्ट 0.3 आना चाहिए था, बट ये 3000 करके एंड में 4 आ गया। सो दिस शोज कि व्हेन वी नीड प्रिसीजन तो हम लोगों को फ्रैक्शन क्लास यूज करनी पड़ती है। ऐसी डेसिमल क्लास भी होती है, वो भी यूज कर सकते हैं हम। फिर हमने बुलियन वैल्यूज के बारे में देखा, ट्रू फॉल्स। देन वी वेंट ऑन टू स्टेटमेंट्स कि हर लाइन ऑफ कोड इज नोन एज स्टेटमेंट। सो देर कैन बी स्टेटमेंट्स विच आर डिफर्ड बाय एंटर, लाइक यहाँ पे मैंने एंटर दबाया और ये नेक्स्ट लाइन स्टार्ट हो गई, सॉरी। एंड लॉजिकल न्यू लाइन कैरेक्टर्स भी हो सकते हैं कि ये स्टेटमेंट आपको यहाँ पे मैंने एक लाइन में लिखी है, यही 4 लाइनों में लिखी है, बट पाइथन ने इसको एक सिंगल स्टेटमेंट ही समझा, तो इसमें लॉजिकल न्यू लाइन कैरेक्टर यहाँ पे पाइथन खुद समझ जाता है कि इस ब्रैकेट के बाद एक्चुअली मेरी एक स्टेटमेंट खत्म हो रही है। फिर हमने समझा कि डेटा के कंटेनर्स क्या होते हैं, दीज आर वेरिएबल्स। वी स्टार्टेड विद, जैसे एज एक वेरिएबल है, डेट ऑफ बर्थ वेरिएबल है, मार्क्स एक वेरिएबल है, उसमें डेटा अलग अलग तरीके का स्टोर किया। और स्टोर करने के बाद यूजिंग द टाइप फंक्शन वी कैन सी कि कौन सा वेरिएबल का क्या टाइप है, या वेरिएबल के अंदर जो डेटा है टू बी मोर स्पेसिफिक उसका क्या टाइप है। देन वी सॉ ये सब हम लोगों ने कर लिया। हाँ, हम लोगों ने ये देखा कि
कि वेरिएबल का नाम जो है हम लोग अंडरस्कोर से अल्फाबेट से ही स्टार्ट कर सकते हैं, डिजिट से स्टार्ट नहीं कर सकते, डिजिट्स बाद में यूज कर सकते हैं। और नेमिंग कन्वेंशन हम लोगों ने सीखे कि हमें अपना कोड अच्छा बनाना है, उसके लिए हमारा ऐसा नहीं है हम कुछ भी ये वेरिएबल का नाम कभी हम नहीं यूज करेंगे, इसका कुछ हमें जब हम 3 महीने बाद ये कोड देखेंगे देन वी वोंट अंडरस्टैंड इवन अ बिट की व्हाट इज दस दिस साउंड और व्हाट वाज वी व्हाट वी वर ट्राइंग टू डू व्हेन वी रोट दिस कोड। सो व्हाट वी विल डू इज वी विल डू सम नेम ऑफ द वेरिएबल्स, वी वुड बी यूजिंग दोज विच आर सेंसिबल एंड विच टू विच वी वुड बी एबल टू रिलेट आफ्टर 3 मंथ्स और 4 मंथ्स। बिकॉज जब मैं खुद अपना कोड देखता हूँ 3 महीने बाद तो मेरे को ये डाउट होता है ये मैंने लिखा या नहीं लिखा, तो वो डाउट आपके मन में ना आए इसीलिए नेमिंग कन्वेंशन यूज करने हैं। और कल का आप किसी और का कोड भी यूज करोगे तो कन्वेंशन जब आपको पता होंगे तो आप समझ पाओगे कि ये क्या करना चाह रहा है थ्रू दिस कन्वेंशन। अब एट द रेट स्पेशल सिंबल ये सब नहीं यूज कर सकते। कुछ पाइथन में कीवर्ड्स होते हैं जैसे कि वाइल, इनको हम वेरिएबल का नाम की तरीके के नहीं से नहीं यूज कर सकते क्योंकि ये पाइथन के लिए कुछ डिफरेंट इनका मीनिंग होता है। फिर हम लोगों ने ऑपरेटर्स देखे डिफरेंट टाइप्स के, अरिथमेटिक ऑपरेटर्स जो कि हम लोग न्यूमेरिकल वैल्यूज पे काम करते हैं, तो जैसे कि प्लस माइनस, और ये हम लोगों ने 2 वेरिएबल्स लिए, इनको ऐड करा, इनको सब्ट्रैक्ट करा, इनको मल्टीप्लाई करा, तो वेरिएबल्स के अंदर जो डेटा है उन पे ये सारा ऑपरेशंस हो गया। फिर फ्लोट डिवीजन, फ्लोट डिवीजन से क्या होता है जो डिवाइड होता है वो फ्लोट वैल्यू रिटर्न करता है, बट फ्लोट डिवीजन सिर्फ उसका इंटीग्रल पार्ट इंटीजर पार्ट रिटर्न करता है। देन वी सॉ हाउ वी कैन डू एक्सपोनेंशियल एंड पावर थिंग। देन वी सॉ मॉड्यूलस ऑपरेटर, तो किसी भी डिवीजन का रिमाइंडर जब हमें चाहिए होता है तो हम ये मॉड ऑपरेटर यूज करते हैं। देन वी सॉ दीज डबल इक्वल टू, सो ये हम आगे भी समझेंगे। सबसे पहले असाइनमेंट ऑपरेटर्स क्या हैं, जैसे ये हमने यूज किया इक्वल टू कि एज में 10 डेटा स्टोर कर दिया। देन वी सॉ कंपाउंड असाइनमेंट कि एज इज इक्वल टू एज प्लस 10, ये करना हो तो हम प्लस को पहले भी ले जा सकते हैं। सिमिलरली वी सॉ कंपेरिजन ऑपरेटर्स, कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है, और इनका जो रिजल्ट है हमेशा क्या होगा बुलियन होगा। फिर लॉजिकल ऑपरेटर्स एंड एंड और, ये हमने समझे कि आज रेन हो रही है ट्रू, कल रेन हो रही है फॉल्स, तो किसी भी दिन रेन हो रही है तो और लगाते हैं, अगर दोनों दिन रेन हो रही है ये चेक करना है तो एंड लगाते हैं। फिर कंडीशनल स्टेटमेंट्स, इफ एल्स ये किस तरीके से यूज करना है, किसी की वैल्यू है ये वेरिएबल है इसकी वैल्यू है 40, अब इफ इफ के अंदर जाके वेरिएबल का नाम, अगर कंपैरिजन ऑपरेटर ग्रेटर देन ये वैल्यू है तो ये कोड एग्जीक्यूट करो। और पाइथन में इफ के अंदर की जो स्टेटमेंट्स हैं वो उसको कैसे पता चलता है कि ये दो स्टेटमेंट तभी एग्जीक्यूट करनी है जब ये कंडीशन ट्रू हो, इंडेंटेशन के थ्रू, वो इंडेंटेशन हम लोग करते हैं ये जो बीच में स्पेस दी हुई है हमने। अब नीचे जाते हैं हम लोग, नेस्टेड इफ देखा, इफ के अंदर एक और इफ भी हो सकता है, इफ के साथ एल्स भी हो सकता है जो इफ कंडीशन है कि अगर ये ट्रू है कंडीशन तो ये करो, ये फॉल्स है तो ये करो। अब एल्स इफ भी हो सकता है, अगर मल्टीपल कंडीशंस हैं तो क्या कर सकते हैं, इफ 70 से ज्यादा है तो ही फ्लरिश्ड, 50 से ज्यादा है तो एवरेज मार्क्स, अगर ये दोनों नहीं है 50 है या 50 से कम है क्योंकि इक्वल टू नहीं यूज कर रहे तो पुअर मार्क्स। फिर लास्टली हम लोगों ने ये देखा था कि हम लोग कंडीशनल ऑपरेटर्स भी यूज कर सकते हैं क्योंकि मेन ऑब्जेक्टिव है कि इफ के अंदर जो क्लॉज लिखा हुआ है इसका आंसर बुलियन होना चाहिए, ट्रू होना चाहिए या फॉल्स होना चाहिए। सो इफ वी आर यूजिंग मल्टीपल कंडीशंस व्हिच वी आर चेकिंग, तो हम ये देख रहे हैं कि आज रेन 10 मिलीमीटर से कम हुई और एवरेज टेम्परेचर जो है अगर वो हमारा 15 से कम रेन हुई और एवरेज टेम्परेचर इज लेस देन 25, देन वी विल सुमित विल डांस एंड प्ले एंड वी विल सी। अगर दूसरी कंडीशन है ही विल ओनली डांस व्हेन अगर रेन बहुत ज्यादा हो गई और टेम्परेचर जो है वो स्टिल इज लेस, एंड अगर एवरेज टेम्परेचर 25 से ऊपर गया देन सुमित विल जस्ट स्टे एट होम। या सो दिस इज वॉट वी कवर्ड येस्टरडे। आई होप कर्सरी ओवरव्यू जिन लोगों ने किया होगा, एंड आज हम लोग अब आगे बढ़ेंगे। अगर आपको इसमें कुछ भी डाउट होता है तो आप लोग जो TAs हैं उनसे कभी भी बात कर सकते हैं। सो नाउ आई वुड रिक्वेस्ट कि स्वाति मैम टू मूव फॉरवर्ड विद दी सेशन, एंड हम लोग आज देखेंगे कि आज क्या क्या एक्साइटिंग चीजें हम लोगों ने कवर करनी है। तो टुडे वुड बी गोइंग टू सम बी समथिंग जो मैंने आज जैसे सर्वे लिया था, तो आज कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो हम में से किसी ने भी नहीं सुने होंगे, ऐसे भी टॉपिक्स हैं,
ऐसे भी हैं जो हमने सुने होंगे, बट उनको हम अब नए एंगल से सीखने की कोशिश करेंगे। सो आई थिंक टू स्टार्ट विद, ओवर टू यू स्वाति मैम। गुड इवनिंग टू ऑल. ओके, सी टुडे वी आर गोइंग टू लर्न अबाउट द डिफरेंट फ्रॉम द डिफरेंट पर्सपेक्टिव विच आर द फर्दर मॉड्यूल्स इन द पाइथन विच कैन एनहेंस अवर नॉलेज इन टू इट, राइट? सो हियर मूव फर्दर. हियर आर द टॉपिक्स दैट वी विल बी कवरिंग टूडे. फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल बी लर्निंग अबाउट द कलेक्शंस. So, from this perspective, that because when you have studied in the last class, you were studying about the data, right? I said remember this word because Python is basically used in the big data and in the data science special field, right? So remember this word, and here today we are starting with a collection. So collection, you can understand it is a group of data, right? So we are going to learn this topic. Next is loops, that we will be learning that how we can repeat the things again and again. Next we will go with the memory and references, that you will learn how the data can be stored in the memory and how we can refer to it, right? And the last one that we will be covering today is the namespace or the scope of the variable, that data that we have stored in the variable is limited to which area and where we can use it, right? So we are moving to this topic today, that is basically collections, right? So what is collections that I told you initially only? That a collection is basically a group of data. And if I am having various fruits at my home, I want to store it. I will take a basket and I will put various fruits into it, right? I will say I am having a container in which I am storing a data in different forms. It can be different fruits. Similarly here, the collection we are storing the data in the various containers. So containers are of various types which are declared by Python. So here we have listed few, that is basically list, dictionary, set and tuple, which I will show you in the next slide. What are the various collections that are predefined or given by Python, right? So what is the benefit of using collections? See, if I am having 10 elements and store them in 10 variables, it is good. Or if I create one collection variable and I store 10 data elements into it, which one is better? Can you reply in the chat box? If I am having 10 elements, I'm repeating the question. If I am having 10 elements or 10 integer values, it is better to store in the 10 variables or store in one collection variable which can store all the 10 elements? Kamal Dua, one what? One collection variable or one 10 one integer variable? There is a different difference between a collection variable and integer variable, right? It is always better to have, suppose you have 10 bananas, and it is better to store 10 bananas in the 10 containers, or it is better to store 10 bananas in one container? Obviously, it is better to store 10 bananas in one container, right? Because it will lead to a wastage of storage or referencing variables, right? You will have different reference names for the different variables. So it will lead to a remembrance of all the variables. So aapke liye difficulty ho jayegi un sab variables ko manage karne mein. होप यू हैव अंडरस्टूड वाई वी आर गोइंग टू स्टडी दिस कलेक्शन. आपको समझ आ रहा है वाई वी आर गोइंग टू यूज दिस कलेक्शन? हैव यू अंडरस्टूड? यस यस मैम. ओके फाइन. सो नाउ आई एम गोइंग टू टेल यू द वेरियस कलेक्शंस दैट आर प्रोवाइडेड बाय पाइथन. नेक्स्ट. ओके, यू कैन सी हियर the different types of collections that are provided by Python are these four that we are studying, right? But it is not only limited to this, there are many more also. So I am telling you some basics one. So list is the first type of collection in which you can store the various data elements together. Remember this word here, collection means group of data. So you are not storing one value, you are storing multiple values, right? So here I have created a list one, that is a variable name
that we told you in the last class, what is variable. So I have given a name of variable as list one, and I am telling that it is a collection. How I am telling that it is a collection? By these bracket symbol, right? So these bracket symbol are used to group the data, and if I am using square bracket, it is telling that it is a list, right? So here I am writing five elements, five integer values. That means list one is storing in a group of integers, right? Now next we are moving to the set. How I can recognize set? That you have studied in mathematics. What is set? Anybody can write on the chat box. What is set according to maths? According to maths, what is set? Basically, I am asking not of the symbol, I am asking of the logical concept. What is set? Okay, have you studied about Abhinav, collection of elements? Good, Anup, you hit that. Then I want to hear that. Basically, set is, contains distinct elements. If you say set of integers in maths, what does it mean? All are the integers but are distinct one. If you say set of whole numbers, set of complex numbers, so all the numbers which are present in that set must be different. Then only you call that a set. So here suppose I am creating a set that is containing these four elements. So this, how I can recognize this as a set? First property, I have told you that there will no repeated value in this, right? So no repeated value in this. Dusra, isme agar hame dekhna hai ki it is a set or not, agar hamare yahan pe we have used here curly braces. If I am using here curly braces as a symbol, it is basically a set, right? Now next one that we are using tuple. That is, in the tuple also we can store the collection of data. Now here property of tuple. Why we are creating tuple? Tuple can store group of data, but the property is if I store this in a variable vowels tuple, then I cannot modify it. Constant is basically, for example, if I say this line, sun rises from east, is this constant or not? Yes, are you there, all of you on the chat box? Constant or not? So you know, sun rises from east, right? It's always. So here also, if I want some data to remain constant, I don't want any developer or any user to modify it, what I can do, I am creating a variable vowel tuple, because I know variables are these five only. Except these, no other variables are there. So I am storing here A, E, I, O, U. These are the five vowels. So I am storing it in this variable, right? So it is basically used to store constant values, which you don't want to be modified by the user. Now we are moving to the dictionary. Dictionary is basically what? For example, you are having dictionary at your home, English dictionary. What you search into that? A word with its meaning. So same here. In the dictionary, you have two things, word with its meaning. Same here, if I'm going to my dictionary, I will associate one key with a value, right? So here I'm storing, it is dependent on me, whether I want a key as a word and a value as a meaning, or I want to store roll number and name of the student. So see here, I'm making you understand this line that we have written here. Dictionary one is a variable name, right? And in this we have stored two data. Now you will ask me, ma'am, why you are saying two data? You are storing four data. Two are the roll numbers and two are the names. But yes, group of data that you can say, one is complete record. That on the first line it is 12 and Rahi. This is a roll number, and another is a name, student name. Another record that I am storing is 13, roll number, and the name is Ravi, right? So I am storing the data in the form of with its value. So I am storing key is my roll number here, and the value is my name here, student name here, right?
So here you can create a dictionary with two things you have to enter. One is key and the other is value. So hope you have understood this collections. You have understood this? Any doubt? Okay, now I will ask Shaleen to please let this to be done on Google Colabs. Okay. Shaleen. Thank you, Swati ma'am. So, where is, yeah. So now we are moving further in our quest of learning Python, and what we can see is there is a way using which we can... Sorry to interrupt, they are asking about the dictionary again. So yes, I will ask you to, when you will run that, you explain the dictionary at during that time. Okay ma'am. Okay, please wait, those who have not understood, while running he will explain you again, right? Yeah, so now there is a new concept which comes, that is collection. So collection meaning a group of objects. It can be similar objects, distinct objects, different types of objects. Okay, so let me ask you a few things. Okay, first let's do some good coding practice and let me add some text so that when I will share this notebook to anyone, it should look pretty and it should look that I have done something professionally. Yeah, so we are starting with collections. That's correct. Now the first thing that we have is list. So what is list? Anyone? Ma'am just taught you, what is a list? Am I audible? Okay, a group of elements of same data type, Amrik says. Anyone else, what is a list? A list, like it is a data structure in Python, which is mutable or changeable. It is obviously we can store only single type of data at one time. Or basically ordered sequence of elements. So let me jot down the keywords here. So someone says it's mutable. Mutable meaning it's changeable. Someone says, Amrik says that same data types. And Sahil says different data types. It can hold different data types. Amrik says it can hold same data types. And Abhinav says, yeah, it can be of repeated elements. Kamal also. So we can repeat the elements. So, yeah, aap logon ne mujhe bataya about list, hai na? So now let me actually implement and see ki list kya hoti hai. So list is a group of, jaisa ki ek hum list banate hain, kisi bhi cheez ki list banate hain ki kuch अपने टू डू आइटम्स होते हैं हमारे, तो टू डू आइटम्स को लेके चलते हैं. टू डू आइटम्स की हम एक लिस्ट बनाते हैं. तो उसमें टू डू आइटम्स में क्या क्या हो सकता है? लेट्स से असाइनमेंट टू जो कि आज मिलेगा. सो दिस ये आपकी टू डू लिस्ट मैं बना रहा हूं. और रिविजन ऑफ क्लास, बहुत बढ़िया. आप सारे टू डू लिस्ट अच्छा सा एक नाम दोगे वेरिएबल को और उसके अंदर एक्चुअल कोई वैल्यू होगी. 1, 2, 3, 4 भी हो सकता है, बट लेट्स मेक इट अ बिट मोर सेंसिबल. ठीक है, एक तो असाइनमेंट टू करना है, रिविजन करना है. और क्या करते हो दिन भर आप लोग? जरा चैट विंडो पे लिखना. टू डू लिस्ट यूजुअली लोगों की क्या होती है? डिनर. प्रीति, डिनर इनको 7:30 बजे डिनर याद आ रहा है. और पबजी, स्लीपिंग टू डू लिस्ट में नहीं होनी चाहिए. देखो, टू डू लिस्ट तो वो है जो हमें नई चीज करनी पड़े या हमें कुछ याद रखना पड़े. थक के तो सो ही जाएंगे सारे.
महाभारत मूवी। सो बहुत बहुत अच्छी टू डू लिस्ट है हम सबकी। तो चलो अभी यहाँ पे हम लोग रुक जाते हैं। आज की हमारी टू डू लिस्ट है असाइनमेंट टू करना है, रिविजन करनी है क्लास की। मूवीज तो नहीं देख पाएंगे, एक मूवी देख लेते हैं, थ्री इडियट्स देखनी है आज रात को, और डिनर करना है। डिनर पहले ले जाते हैं। क्योंकि क्लास के एकदम बाद सबसे पहला काम जो हमें करना है वो डिनर है, फिर शायद हम असाइनमेंट टू एक बार देख लें, फिर रिवीजन करें क्लास की और मूवी देखें। सो दिस इज माय वेरिएबल टू डू लिस्ट एंड दीज आर द डेटा वैल्यूज। अब ये सारी कौन से टाइप की वैल्यूज हैं? ये सारी स्ट्रिंग टाइप की वैल्यूज हैं, सारी की सारी जो इसके अंदर है। अब इसमें क्या है, अदर ऑप्शन वुड हैव बीन कि मैं बनाऊं टू डू लिस्ट टास्क वन, ऐसे देखो एक ये भी ऑप्शन था मेरे पास, टू डू लिस्ट टास्क वन डिनर, टू डू लिस्ट टास्क टू असाइनमेंट टू, ऐसे सो ऑन। बट यूजिंग द पाइथन कलेक्शन कॉन्स्ट्रक्ट्स मैं क्या कर पा रहा हूं, यूजिंग अ सिंगल रेफरेंस वेरिएबल आई एम एबल टू पॉइंट टू मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स। तो ये मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स को मैं एक सिंगल रेफरेंस वेरिएबल से पॉइंट कर पा रहा हूं। और इसका अगर मैं टाइप देखूं तो क्या है, इट करेक्टली सेज लिस्ट। अब एक नई चीज इसमें क्या बोली किसी ने कि ये म्यूटेबल है या चेंजेबल है, मतलब मैं इसको चेंज कर सकता हूं। चेंज कैसे कर सकता हूं, लेट्स से टू डू लिस्ट डॉट अपेंड। अब मेरे को एक और चीज याद आ जाती है, जैसा आप समझो एक एक्चुअल की अपने मोबाइल में टू डू लिस्ट बना रहे हो, ऐप बना रहे हो, सॉफ्टवेयर बना रहे हो। अब आप चाहोगे ना, आपका यूजर जो है ऐसा नहीं है, उसने एक बार लिख दी, अगर उसने ये चार काम करने तो वो चार ही करे। अब उसको एक और काम याद आ जाता है, लेट्स से वॉच पीएम्स एड्रेस, लाइव तो नहीं देख पाएंगे बट बाद में। तो मेरे को एक ये भी काम याद रखना है कि आज अगर मोदी जी का एड्रेस है तो वो मैं बाद में रिपीट देख पाऊं उसका। तो अपेंड फंक्शन एक है जो कि मैं लिस्ट पे अप्लाई कर रहा हूं। फंक्शन क्या होते हैं ये सब चीजें हम बाद में करेंगे, एक बार अभी सिर्फ इतना समझ लेते हैं कि क्या मैं अपनी लिस्ट को एक बार डिफाइन करने के बाद चेंज कर सकता हूं। तो अगर मैं इसमें अपेंड करता हूं ये चीज, तो मेरी टू डू लिस्ट क्या बन गई, टू डू लिस्ट में वॉच पीएम्स एड्रेस लास्ट में जाके ऐड हो गया। अब इसमें एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है जो हमने मिस करी है, दैट इज लिस्ट्स आर ऑर्डर्ड, इनका एक डेफिनेट ऑर्डर होता है। तो ऐसा नहीं है कि आपका ये एलिमेंट है इसका, अगर ये पहली प्लेस पे है तो दिस मीन्स इट हैज अ सिग्निफिकेंस। ये डिनर पहली पोजीशन पे है, मीन्स इट हैज अ सिग्निफिकेंस कि मैंने सबसे पहले ये करना है, फिर मैंने असाइनमेंट टू करना है, फिर मैंने रिविजन करना है, फिर मूवी देखनी है, और फिर सोने से पहले ये जरूर करना है, पीएम का एड्रेस देखना है, क्योंकि उससे बहुत अच्छी नींद आएगी, एनर्जी आएगी, मोटिवेशन मिलेगी। अब ये हमने समझा लिस्ट क्या होती है, अभी हम इसमें और डीप नहीं जाएंगे, सिर्फ ये समझेंगे कि डिफरेंट टाइप के कलेक्शंस क्या होते हैं। क्योंकि इसके बाद हम जो नेक्स्ट लेक्चर होगा हमारा, उसमें हम लोग हर एक कलेक्शन में और डीप भी जाएंगे और मैनिपुलेशंस करके देखेंगे और क्या क्या चीजें हम कर पाते हैं। बस हम इन चीजों को अभी क्लियर कर लेते हैं। सबसे पहले ऑर्डर्ड होनी चाहिए, फिर म्यूटेबल है लिस्ट, मतलब इसके एलिमेंट्स को मैं चेंज कर सकता हूँ, एग्जिस्टिंग को भी चेंज कर सकता हूँ, एडिशन डिलीशन भी कर सकता हूँ। तो कमल इज आस्किंग अगर एलिमेंट को बीच में डालना है, कमल मैं वो भी कर सकता हूँ, बीच में भी डाल सकता हूँ एलिमेंट को, बट कैसे डालना है वो मैं आगे अगली क्लास में बताऊंगा। अब समवन सेज कि इसमें सेम डेटा टाइप्स हैं, कोई कह रहा है इसमें डिफरेंट डेटा टाइप्स हैं। तो जब ये कलेक्शन है लिस्ट, तो इसमें व्हाट आई कैन डू इज आई कैन हैव अ मिक्स ऑफ डेटा टाइप्स, जिसको कहते हैं हेट्रोजीनियस डेटा स्ट्रक्चर। मतलब इसमें ये भी ले सकता हूँ डिनर, डिनर के बाद मेरे को टू डू लिस्ट में कुछ ऐड करना है, लेट से 10, मेरे को एक नंबर इंटीजर ऐड करना है 10। इसका कोई सिग्निफिकेंस होगा कि डिनर 10 बजे तक हो जाना, 10 बजे कुछ याद करना है जो कि मैं टू डू लिस्ट में नहीं लिखना चाहता, तो ये भी मैं अपनी लिस्ट में कर सकता हूँ। आई कैन ऑल्सो ऐड 20.5, एक फ्लोट भी ऐड कर सकता हूँ,
I can also have another list inside a list. मैं ये भी कर सकता हूँ, 1 2 3 4, एक लिस्ट के अंदर भी एक लिस्ट है. तो एक लिस्ट जो है इट इज अ हेट्रोजीनियस डेटा स्ट्रक्चर. मतलब मैं डिफरेंट डेटा टाइप्स को एक ही लिस्ट के एक ही कलेक्शन के अंदर कर सकता हूँ स्टोर. ऐसा नहीं है कि आपका अगर कंटेनर, मैम ने जैसा बनाया कि अगर बनाना रखना है तो जो मेरे पास कंटेनर है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ उसमें बहुत सारे बनाना ही रख सकता हूँ. मैं बनाना भी रख सकता हूँ, एप्पल भी रख सकता हूँ, ऑरेंजेस भी रख सकता हूँ. तो इसका ये मतलब है. फिर रिपीट द एलिमेंट्स, डेफिनेटली वी कैन रिपीट द एलिमेंट्स. यहाँ पे अगर मैं एक और 10 लेना चाहूँ तो एक और 10 भी मैं यूज कर सकता हूँ. तो मेरी टू डू लिस्ट फाइनली क्या बन गई, मेरी फाइनली टू डू लिस्ट बनी डिनर 10 10, फ्लोट भी आ गई, एक और लिस्ट भी आ गई और ये स्ट्रिंग्स भी आ गए. सो दिस इज अ हेट्रोजीनियस म्यूटेबल चेंजेबल ऑर्डर्ड कलेक्शन विच अलाउज रिपीटिशन ऑफ एलिमेंट्स. नेक्स्ट वी लर्नड टपल्स, ट्यूपल, इसको मिक्स्ड प्रोनाउंसिएशन होता है. तो इसकी प्रॉपर्टीज कौन कौन बताएगा जल्दी? ये एक्चुअली इसमें तो पहली बार स्क्वायर ब्रैकेट्स नहीं होते, एंगल ब्रैकेट्स ही होते हैं और ये म्यूटेबल नहीं होते. इम्यूटेबल सबसे पहला पॉइंट, सबसे इम्पोर्टेंट इसका प्रॉपर्टी ये है, इम्यूटेबल और ऑर्डर्ड होती है कॉन्स्टेंट वैल्यू. हाँ भाई इम्यूटेबल. अनूप भाटिया कह रहे हैं ये इसका मतलब है ये वाले ब्रैकेट्स यूज होते हैं इंस्टेड ऑफ ये वाले ब्रैकेट्स, ऑर्डर्ड होती हैं. वेरी गुड तनिष. और कोई प्रॉपर्टी लिस्ट की? लिस्ट में मिक्स्ड डेटा टाइप यूज होते हैं कि सेम ही डेटा टाइप यूज करना पड़ता है? मिक्स्ड, वेरी गुड. तो ये मैंने समराइज कर दिया है. सो लिस्ट में मैं मिक्स्ड डेटा टाइप यूज करता हूं और जैसा कि बोला फाइनल टू डू लिस्ट, समझो ये मेरा वेरिएबल का नाम है. अब मैं कैसे डिफाइन करूंगा, मैंने डिनर करना है. ये ऐसी टू डू लिस्ट है जो कि लेट से मेरे को रोज करनी है. तो मैंने योगा करना है, लेट से रनिंग करनी है, थोड़ी देर लेट से मेडिटेशन किसी ने करनी है. तो कोई चाहता है ऐसी टू डू लिस्ट बनाना जो उसे रोज सुबह दिखाई दे और वो उसको चेंज ना कर पाए, उसमें कुछ अपडेट ना हो. तो मैं ऐसी टू डू लिस्ट अगर बनाना चाहूंगा कभी तो मैं ट्यूपल यूज करूंगा, टपल यूज करूंगा रैदर देन अ लिस्ट. तो ये जो ब्रैकेट्स हैं ये लिस्ट में तो ऐसे स्क्वायर ब्रैकेट्स होते हैं, यहाँ पे जो फंक्शन वाले ब्रैकेट्स होते हैं हम वो यूज करते हैं. तो फाइनल टू डू लिस्ट क्या बनेगी? किसी ने कमेंट किया है इसमें अपेंड नहीं हो सकता, एक बार मेरे को तो बताने दो. तो फाइनल टू डू लिस्ट क्या बनेगी? योगा, रनिंग, मेडिटेशन. अच्छा फाइनल टू डू लिस्ट ये मैंने नहीं चलाया सेल, पहले इसको चलाना होता है, शिफ्ट एंटर और फिर मैं इस सेल को चलाऊंगा. सो योगा, रनिंग, मेडिटेशन, ग्रेट. अब मैं अगर इसमें जैसा कि अमरीक ने कहा अपेंड करके देखूं, मेरे को कुछ ऐड करना है इसके साथ, मेरे को डिनर ऐड करना है. अब ये लिस्ट तो मैंने बनाई थी बहुत सारे हेल्दी हैबिट्स बिल्ड करने के लिए और बीच में मैंने डाल दिया एक डिनर भी, तो डिनर तो करना ही है, ये फाइनल टू डू लिस्ट का पार्ट मैं नहीं चाहता कोई इसको छेड़ पाए. तो ट्यूपल में आप कभी भी कुछ भी एडिशन डिलीशन या उसमें कोई भी मॉडिफिकेशन नहीं कर सकते. दीज आर इम्यूटेबल और अनचेंजेबल. दीज आर ऑर्डर्ड. आप जितनी बार भी प्रिंट करोगे सबसे पहले योगा ही होगा, अगली बार रनिंग ही होगा और उसके बाद मेडिटेशन ही होगा. सो दीज आर ऑर्डर्ड. और किसी ने ये बोला था इज ट्यूपल अ फिक्स्ड लिस्ट? सो वी कैन से इट ट्यूपल इज सम सॉर्ट ऑफ अ फिक्स्ड लिस्ट. सो हाँ ये भी एक टर्मिनोलॉजी है, आप यूज कर सकते हो. कैन वी पुट अ लिस्ट इन ट्यूपल एंड वाइस से वर्सा? हाँ वो ये कमल चीजें जो मैन्युपुलेशन है लिस्ट और ट्यूपल के साथ, क्या क्या चीजें हम कर सकते हैं ये नेक्स्ट लेक्चर में सीखेंगे. आज जस्ट वी आर अंडरस्टैंडिंग कि ट्यूपल, लिस्ट और कलेक्शंस होते क्या हैं. अब ये कौन बताएगा मुझे? फाइनल टू डू लिस्ट मैंने ये प्रिंट किया और प्रिंट किया इसका, हाँ
इसका आउटपुट कौन बताएगा जल्दी से? मैंने ये वाले ब्रैकेट्स नहीं यूज करे, कमल दुआ लिस्ट पहले ट्यूपल से स्टार्ट हुआ था फिर लिस्ट पे आ गया। सो अमरीक क्लास ट्यूपल कैसे कह रहे हैं आप? मैंने ये वाले ब्रैकेट्स नहीं यूज करे। वो बाद में देखा। अच्छा क्लास लिस्ट, लिस्ट बन गई। चलो अब जस्ट टू क्लियर दिस थिंग कि ट्यूपल डिफाइन करने के लिए ये ब्रैकेट्स मैंडेटरी नहीं है। अगर मैं खाली ये कॉमास यूज करता हूं कोई डेटा को सेपरेट करने के लिए तो वो बाय डिफॉल्ट पाइथन उसको एक ट्यूपल ही समझता है। अगर मैं इसको ये भी कर देता लेट्स से टाइप और या मेरे पास है फाइनल टू डू लिस्ट और मैं इसमें सिर्फ एक ये कॉमा कर दूं। अच्छा अब आउटपुट कुछ आएगा या नहीं आएगा कौन बताएगा मुझे? नम्रता स्ट्रिंग नहीं, स्ट्रिंग तो नहीं, आउटपुट कुछ आएगा? व्हाट आई एम डूइंग इज क्या आउटपुट आएगा सर? कॉमा आ जाएगा आउटपुट में। कॉमा आ जाएगा, कुछ भी नहीं आएगा। खाली कॉमा का कुछ मतलब नहीं है। अगर मैं यही कॉमा के साथ कोई एक डेटा लिख दूं योगा और उसके आगे मैंने कॉमा लिख दिया तो वो एक ट्यूपल बन गई। देखो ये पाइथन ने खुद ही समझ लिए ये वाले ब्रैकेट्स ट्यूपल वाले। कॉमा से पाइथन को समझ आ जाता है किसी भी दो एलिमेंट्स में अगर कॉमा लगा हुआ है तो मैंने एक नई लिस्ट बनाई और ये ट्यूपल बन गई। सो दीज आर नॉट नेसेसरी बट दीज आर एज पार्ट ऑफ कन्वेंशन। एंड मिक्स टाइप हो सकते हैं, ये हमने अभी देखा, स्ट्रिंग भी हो सकता है, इंटीजर भी हो सकता है, इट कैन बी एनीथिंग। ओके ग्रेट, तो अब हमने ये समझा। किसी ने चैट विंडो में कुछ लिखा है लिस्ट में भी तो कॉमा होता है, लिस्ट में कॉमा होता है बट कमल लिस्ट में ये मैंडेटरी है दी स्क्वायर ब्रैकेट्स। स्क्वायर ब्रैकेट्स मैंडेटरी है बट ट्यूपल में ये मैंडेटरी नहीं है। ठीक है, इसका अगर मैं टाइप देखूंगा टाइप ऑफ दिस वुड बी अ लिस्ट बट जस्ट इन केस आई डोंट यूज दिस दिस वुड बी अ ट्यूपल। ग्रेट, नाउ नेक्स्ट वी हैव सेट्स। सेट्स आप लोगों ने मैथ्स में भी पढ़ा होगा। सो सेट्स क्या होते हैं, उसकी प्रॉपर्टीज कौन बताएगा? जल्दी जल्दी चैट विंडो भर दी जाए। डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स होने चाहिए, वेरी गुड। एंड कहां को डिफाइंड एलिमेंट, सॉरी वेल डिफाइंड एलिमेंट्स। वेल डिफाइंड एलिमेंट्स का क्या मतलब है? वी कैन रिपीट एलिमेंट्स इन ट्यूपल। डेफिनेटली ट्यूपल और लिस्ट में सिर्फ इतना अंतर है कि ये इम्यूटेबल है ट्यूपल और लिस्ट जो है वो म्यूटेबल है, सिर्फ इतना डिफरेंस है। यू कैन नॉट अपेंड और यू कैन नॉट इंसर्ट और यू कैन नॉट अपडेट एनी वैल्यू इनसाइड द ट्यूपल बट यू कैन डू दैट इनसाइड व्हेन इनसाइड द लिस्ट, सिर्फ इतना डिफरेंस है। सेट्स में क्या है? यस वी कैन हैव डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स, वी कैन हैव द नोटेशन गोज लाइक दिस विद कर्ली ब्रेसेस एंड कंटेन होल नंबर्स। कंटेन मतलब ये नेसेसरी नहीं है, इट कैन बी मिक्स्ड और नॉट। सो चलिए आई हैव गॉट। अच्छा इसमें किसी ने ये नहीं बताया सेट्स आर ऑर्डर्ड या फिर सेट्स अनऑर्डर्ड होते हैं, ये कौन बताएगा? नो रिपीटेड वैल्यूज, हाँ वेरी नाइस, डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स होते हैं। ऑर्डर्ड होता है सेट या अनऑर्डर्ड? या अमरीक इज सेइंग अनऑर्डर्ड। तो ट्यूपल और लिस्ट तो ऑर्डर्ड थी, सेट्स जो हैं वो सिर्फ अमरीक कहता है अनऑर्डर्ड। चलो अनूप इज सेइंग ऑर्डर्ड।
Deepika as well says it's ordered. So ये concept math से ही आए हैं. Abhishek is saying both ordered. So Abhishek both नहीं हो सकते, या तो ordered होंगे या तो unordered होंगे. Both हो गए तो फिर दिक्कत हो जाएगी. Now okay. Now let's say we have a to-do list again for today. आज मैंने क्या क्या करना है. ब्रेकफास्ट, फिर लंच, इवनिंग स्नैक्स और डिनर. ठीक है, ये चार चीजें मुझे मैंने अपनी लिस्ट में डाली और सॉरी मैंने अपने सेट में डाली. सो दीज आर सेट. ये मैंने जो ब्रैकेट्स यूज करे हैं ये सेट वाले ब्रैकेट्स हैं. अब अगर मैं इसको यूज करूंगा print type of this variable, so it would be a set. अब मैं इसके साथ क्या कर सकता हूँ? Can I append? Anyone? Can I append to a set? कौन बताएगा? प्रीति says yes. Everyone says yes. अच्छा, एक फीचर आपको अब मैं दिखाता हूँ कोलैब का. रिद्धि सेज यस मे बी. सो एक फीचर है, देखो लिस्ट के साथ अपेंड एक फंक्शन था, मतलब लिस्ट में तो आप अपेंड कर सकते थे बट सेट के साथ वो अपेंड फंक्शन नहीं चलेगा क्योंकि सेट के साथ कोई ऐसा फंक्शन है ही नहीं. अगर आपको सेट में इंसर्ट करना हो और आपको याद ना आ रहा हो, जैसे इस समय मुझे नहीं याद आ रहा कि सेट के साथ कौन से फंक्शन यूज कर सकते हैं हम वैल्यूज एड करने के लिए, तो मैं क्या करूंगा, एक डॉट लगाऊंगा और इसके आगे मेरे पास ये सारे फंक्शंस जो मैं सेट के साथ जो जो चीजें कर सकता हूँ वो ऑटोमेटिकली मुझे दिखने लगेंगी. सिर्फ एक क्या करना है, डॉट लगाया और एक सेकंड रुक गए. अब ये देखो सब कुछ दिखा रहा है सेट के साथ, मैं इतने सारे ऑपरेशंस कर सकता हूँ. तो मैं क्या करना चाहूंगा, लेट्स से आई विल एड समथिंग. आई विल एड माय टी. ठीक है, तो सेट में जो हमें अपेंड करना होता है क्योंकि सेट आर अनऑर्डर्ड, इनका कोई ऑर्डर नहीं है, तो सेट में ऐसा नहीं. अपेंड में तो ऐसा था कि लिस्ट में हम लास्ट में अपेंड करते थे, इसीलिए अपेंड फंक्शन. अब यहां पे आप समझो हमें सिर्फ पाइथन ऐसे नहीं रट लेनी है कि लिस्ट अगर यूज करनी है तो अपेंड यूज करना है और सेट अगर यूज करना है तो अपेंड नहीं यूज करना, ये नहीं हमने करना. वी डोंट हैव टू मेमोराइज दिस, वी हैव टू अंडरस्टैंड व्हाई someone who did that actually did it. So append means adding at the end. But set क्योंकि एक unordered collection है, इसमें end और beginning का कोई मतलब नहीं होता. तो you when you add something to a set, you cannot guarantee that you would be adding it to the end. इसलिए हम लोग इसमें append function नहीं use करते, इसके साथ एक add function है. So when you do add t, तो मेरी set में क्या हो जाता है, ब्रेकफास्ट डिनर. अब ये देखो क्योंकि ये अनऑर्डर्ड कलेक्शन है तो इसका जो प्रिंटिंग में ऑर्डर आया वो आगे पीछे खुद ही हो जाता है. सो दिस कैन लाइक दिस कैन बी एनीथिंग. ये अगली बार आप कहो एक दिन बाद आप अपने एंड पे कर रहे हो तो ये कुछ और भी हो सकता है, कुछ भी आ सकता है. सो दैट्स व्हाई वी से दैट सेट्स आर अनऑर्डर्ड कलेक्शन. ओके ग्रेट. और सेट्स में क्या था, मिक्स डेटा टाइप्स हो सकते हैं. ऑब्वियसली व्हाट वी कैन डू इज वी कैन एड 10 एज वेल. 10 कहाँ ऐड होगा मुझे भी नहीं पता. ये देखो 10 शुरू में ऐड हो गया. सो दिस मींस अपेंड हैज नो लॉजिकल एप्लीकेशन हियर, दैट्स व्हाई फंक्शन. एंड एक बास्केट में देर आर मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स बट यू कैन नॉट से दैट दे आर ऑर्डर्ड. ऐसा नहीं है कि सबसे पहले मैंने बनाना रखा, सब उसके बाद मैंने एप्पल रखा. ये तो ऐसा है जैसे दूर से किसी ने फेंका, कुछ भी कहीं भी चला गया और ये शुरू में 10 आ गया, टी एंड में आ गया था. सो दैट वाज योर लक. तो दिस इज व्हाई वी से सेट्स आर अनऑर्डर्ड. नाउ दिस वन मोर कॉन्सेप्ट, आर सेट्स म्यूटेबल और इम्यूटेबल, कौन बताएगा? म्यूटेबल. वेरी नाइस. सो सेट्स आर ऑफकोर्स म्यूटेबल. अच्छा, आर एलिमेंट्स इन सेट्स सॉर्टेड? सो दिस इज नॉट नेसेसरी
सॉर्ट फंक्शन हमें अलग से चलाना पड़ता है, सो इट्स नॉट नेसेसरी कि वो सॉर्टेड हो. मैं कुछ भी अगर यहाँ पे लेट्स से एबीसी लिखता हूँ तो कहीं भी ये एबीसी लास्ट में पहुंच गया, तो देर इज नो. ओके, सो लास्ट फ्यू सेंटेंसेस यू नॉट एबल टू हियर, आई होप इट्स क्लियर नाउ. So I was saying the, I was asking ki sets are mutable or not, and now what I'm saying is ki Preeti had asked that are elements in set sorted, kyunki yahan pe unko sorted order dikh raha tha, but there is no specific sequence in a set. To koi ordering nahi hai to sorting to ho hi nahi sakti set mein. Kabhi bhi hame sorting karni hogi to hum hamesha set se kisi aur data type mein, kisi aur collection mein jayenge. Theek hai, ab sabne bola ki sets mutable hain, so very nice, we can change sets. Ab we will have one more thing. जैसे हम लोगों ने import frozen sets, I hope the syntax I am using is correct. एक बार मैं check करता हूँ frozen sets से. So there is some module. अगर मेरे को अपने set को immutable बनाना है तो मेरे को जैसे याद नहीं आ रहा, तो गूगल इज द रिसोर्स कि कौन सी लाइब्रेरी से इंपोर्ट करते हैं. तो एवरीवन शुड फॉलो दिस कि अगर कुछ याद नहीं आ रहा बट आपको पता होना चाहिए, बिकॉज पिकिंग अप द राइट थिंग इज आल्सो लाइक कंज्यूम्स टू मच टाइम. आप बेकार की चीजें कॉपी पेस्ट करके लेते जाओ. सो फ्रोजन सेट डायरेक्टली हम लोग यूज कर सकते हैं, सो देयर इज नो नीड ऑफ एनी इम्पोर्ट फ्रोजन सेट. और इसके अंदर इफ आई यूज डिनर एंड लेट्स से ब्रेकफास्ट, तो ये चल रहा है. आई विल सेव दिस टू डू फाइनल सेट. ग्रेट. अब इसके साथ अगर मैं कॉमा लगा के एक सेकेंड वेट करता हूं, सो आई वोंट बी एबल टू सी एनी एड फंक्शन, बिकॉज फ्रोजन सेट का ही मतलब है कि सेट आपका फ्रोज फ्रीज कर दिया गया है, आप इसको अब छेड़ नहीं सकते. सो दिस जो नॉर्मल सेट्स होते हैं वो क्या होते हैं, दोज आर म्यूटेबल, वो चेंज हो सकते हैं. बट अब जब मैंने फ्रोजन सेट यूज किया, ये वाली प्रॉपर्टी लगा दी सेट के बाहर, तो अब मैं जो कलेक्शन बना उस नॉट समथिंग टू अ frozen set, this would give me an error. तो ये भी एक collection हम लोगों ने समझ लिया, frozen sets. अब last जो collection है वो है dictionary. कौन बताएगा? Your voice is not clearly audible. Give me some properties. Dictionary के साथ क्या कर सकते हैं? ये वो अल्फाबेट वाली डिक्शनरी नहीं है कि हम खोल के इसमें से. भैया प्लीज रिपीट करो, आवाज नहीं आ रही है. Audible now? Your voice is lagging. Yeah, am I audible now? Yes, Shaleen, you are audible. Okay, fine. I just switched my connection. Okay, now it should be fine. Yeah, so the question was ki give me some properties around dictionary. Dictionary kya hoti hai? Set mein curly braces lagane mandatory hain. Yes, Prabha, they are utmost mandatory.
सिर्फ ट्यूपल में वो लगाना मैंडेटरी नहीं है, सिर्फ कॉमा के साथ काम चल सकता है, बाकी सबके साथ अगर आप बाकी किसी के साथ भी अगर आप ये नोटेशन नहीं यूज करेंगे तो हमारा कंप्यूटर कोमा में चला जाएगा. ओके, अमरीक सेज इट्स म्यूटेबल, सो डिक्शनरी इज म्यूटेबल, दे हैव की वैल्यू पेयर्स अनऑर्डर्ड, की हैज ओनली वन वैल्यू, की हैज ओनली वन वैल्यू. ओके चलो, आई थिंक आई हैव गॉट समथिंग. अब हम लोग क्या करेंगे, डिक्शनरी बनाते हैं. सो सेट्स की तरह ही नोटेशन डिक्शनरी की होती है, द ओनली डिफरेंस इज यहां पे सिर्फ देखो वैल्यूज हैं. सो विद ईच वैल्यू दे विल ऑल्सो बी अ की अटैच्ड, बिकॉज अब हमें यह समझना है कि देखो ये चीज नहीं अब सीधा लेकर जाएंगे हम लोग कि हाँ सेट होते हैं और एक डिक्शनरी एक और डेटा टाइप है. सो वो एक प्रोग्रामिंग हम लोग नहीं कर रहे हैं. वी आर अंडरस्टैंडिंग दी अंडर द हुड थिंग्स ऑफ पाइथन एंड वाई समथिंग डज एग्जिस्ट. तो डिक्शनरी इसलिए एग्जिस्ट करती है क्योंकि सेट्स को आप ऑर्डरिंग नहीं कर सकते, बट अब लोगों को जरूरत पड़ी सेट्स को, मेरे को ऑर्डर करना है, मेरे को मैं चाहता हूं कि मेरा सॉर्टेड सेट हो, कि मेरी कोई वैल्यू यहाँ पे हो, कोई वैल्यू यहाँ पे हो. मैं डिनर ब्रेकफास्ट ऐसा नहीं चाहूंगा ना कि ब्रेकफास्ट लंच इवनिंग स्नैक्स डिनर अगर मैंने एक सेट बनाया तो ऐसा नहीं चाहूंगा कि कुछ भी कभी भी हो रहा हो. मैं चाहूंगा कि इसकी एक डेफिनेट ऑर्डरिंग हो. तो वो ऑर्डरिंग करने के लिए ही देर अराइज द नीड ऑफ वॉट इज कॉल्ड एज डिक्शनरी. तो डिक्शनरी में क्या है, लेट्स से वी हैव टू डू फाइनल डिक्शनरी. So, अब मैं क्या करूंगा, सेम करली ब्रेसेस यूज करूंगा. ओके या सो सॉरी फॉर दैट. सो टू डू फाइनल डिक्ट दिस वी आर यूजिंग. एंड यहाँ पे नाउ वी विल हैव कीज एज वेल एज वैल्यूज. तो कीज मेरी कुछ भी हो सकती है, कोई भी डेटा टाइप हो सकता है. लेट से द फर्स्ट थिंग आई डू इन द मॉर्निंग इज ब्रेकफास्ट, लास्ट हो गया ये. देन द सेकेंड थिंग आई विल डू इज लंच. देन द थर्ड थिंग आई विल डू इज क्या, डिनर. ओके सो दिस इज माई डिक्शनरी. Now when I'll print it, so ये key value pairs बन के आ रहे हैं. खाली values नहीं है, खाली values अगर होती so this would be a print type of this. So Python will understand अगर मैं key values use कर रहा हूँ तो ये एक dict type का dictionary type का object है. अब by like natively dictionaries जो हैं ये सारी unordered होती हैं, but using the keys we can have some logical ordering around them. अगर बहुत बड़ी डिक्शनरी होगी, इफ द साइज इज वेरी लार्ज, सो वी कांट से दैट ये यहाँ पे प्रिंट हो रहा है फर्स्ट पे तो ये पहली जगह ही प्रिंट होगा, ये सेकंड है तो दूसरी जगह ही होगा. इट कैन बी ये पहले हो जाए बाद में हो जाए, बट देर आर सम कॉन्स्ट्रक्ट्स विच वी वुड बी स्टडिंग आफ्टरवर्ड्स, जिससे हम एक लॉजिकल ऑर्डरिंग अपनी डिक्शनरीज में ला सकते हैं. एंड दैट्स द लाइक द लॉजिक एंड द इंट्यूशन बिहाइंड हैविंग डिक्शनरीज एज अ डेफिनेट एंड डिफरेंट डेटा स्ट्रक्चर. सो डिक्शनरी में आई थिंक सो आप लोगों को कोई डाउट नहीं होगा. वॉट यू कैन डू इज एनी वेज यू कैन एड समथिंग टू द डिक्शनरी. अब इसके फंक्शन अगर देखने हैं, ये देखो डिफरेंट टाइप के फंक्शन है, बट डिक्शनरी में एड करने के लिए वी डोंट यूज अ फंक्शन, वी हैव दिस नोटेशन. आप स्क्वायर ब्रैकेट यूज करो, अपनी की दो, की जैसे लेट्स से फोर्थ की है. मैं रात को बेड टाइम टी या मॉर्निंग टी, लेट से मैं सबसे पहले वन से पहले एक और ऐड करना चाहता हूँ, दैट कैन बी अ मॉर्निंग टी. तो मैं यहाँ पे की दूंगा अपनी इन ब्रैकेट्स के अंदर और इक्वल टू में इसके बाद अपनी वैल्यू दूंगा. तो इससे क्या होगा, आई विल सी दी व्हाट गेट्स डन, व्हाट गेट्स एडेड. सो या सो मॉर्निंग टी गेट्स एडेड एट द zeroth location, yeah, sorry, the morning tea gets added with the key zero. ठीक है,
कैन वी यूज, अच्छा इसमें एक चीज है बिफोर आई कम टू दिस क्वेश्चन, कि यू कांट हैव मल्टीपल कीज, तो जो कीज हैं वो यूनिक होनी चाहिए, आप ऐसा नहीं है कि एक की के करस्पॉन्डिंग मल्टीपल वो वैल्यूज एक तरह से कर पाओगे, मतलब आपने अब क्या किया ये ओवरराइट कर दिया, अगर आप ऐसे करोगे तो आपकी जो वन में वैल्यू थी जो ब्रेकफास्ट था अब ब्रेकफास्ट आपका मॉर्निंग टी बन गया है, सो दिस वुड ओवरराइट योर वैल्यू, तो ऐसा नहीं होगा कि एक और की वन के नाम से बन जाएगी, तो कीज जो है वो याद रखनी हमने, कीज देमसेल्व्स फॉर्म अ सेट, इस तरीके से आपको याद रहेगा कि कीज जो है वो खुद एक सेट बनाती हैं, और क्योंकि वो एक खुद सेट बना रही हैं तो मल्टीपल कीज कभी भी नहीं हो सकती, मतलब वन वन ये रिपीटेशन नहीं हो सकता कि देर आर टू कीज विद सेम वैल्यू, या वी कैन वी यूज फ्रोजन सेट इन डिक्शनरी, या डेफिनेटली वी कैन हैव अ फ्रोजन सेट, और अभी हमने एक बनाया भी था टू डू फाइनल सेट, सो व्हाट आई विल डू इज मैंने अपनी फर्स्ट की के करस्पॉन्डिंग एक वैल्यू रख दी जो कि है फ्रोजन सेट, ठीक है, तो ये फ्रोजन सेट वैल्यू बन गई। कमल इज आस्किंग माइनस में हो सकती है की, माइनस में हो सकती है की, सो यू आर सेइंग लाइक दिस माइनस वन, देखो की का मतलब है कोई भी वैल्यू, की कैन बी एनी डेटा टाइप, यह माइनस भी हो सकती है, ये स्ट्रिंग भी हो सकती है, एबीसी की स्ट्रिंग भी हो सकती है, बट की कभी भी एक खुद कलेक्शन नहीं हो सकती, ऐसा नहीं है कि इसके अंदर आपने एक लिस्ट डाल दी, ये आपको अनहैशेबल टाइप, अनहैशेबल टाइप का क्या होता है, हैशिंग एक कॉन्सेप्ट होता है जिससे कि कंप्यूटर बहुत फास्ट काम करता है, सो वो कॉन्सेप्ट में हम नहीं जाएंगे, बट इतना समझते हैं इसमें सिर्फ प्रिमिटिव डेटा स्ट्रक्चर्स यूज हो सकते हैं लाइक इंटीजर, अच्छा इसमें फ्लोट भी जो है वो भी आप जब यूज कर सकते हो कोई दिक्कत नहीं होगी, प्रिमिटिव जितने आप यूज कर सकते हो, चाहे वो फ्लोट हो, चाहे वो डेसिमल हो, चाहे वो स्ट्रिंग हो, सो दीज ऑल कैन, बुलियन, बुलियन भी आप अपनी की है अगर आपकी, तो बुलियन भी यूज कर सकते हो, की आपकी ट्रू वाली एक्चुअली में, एंड कैन वी मर्ज लिस्ट, कमल लिस्ट के साथ जितने भी ऑपरेशंस करने हैं दैट वी वुड बी डूइंग इन दी नेक्स्ट कॉन्सिक्वेंट क्लास। अच्छा यहाँ पे एक बढ़िया सी प्रॉपर्टी आपको दिख रही होगी कि मैंने यहाँ पे ट्रू यूज किया बट ट्रू यहाँ पे ऐड नहीं हुआ, कोई बता सकता है क्यों? सो ये हायर ऑर्डर थिंकिंग वाले क्वेश्चंस जो होते हैं ना ये वो आ गया बीच में, आर डिक्ट मिक्स्ड, मिक्स्ड मतलब पुष्पिका कैन यू इलैबोरेट व्हाट डू यू मीन बाय मिक्स्ड? वैल्यू में कुछ भी डाल सकते हो, वैल्यू कैन इटसेल्फ बी अ डिक्शनरी, तो वैल्यू के अंदर तो आप कुछ भी डालो, बट जो की है वो जो है वो सिर्फ या तो इंटीजर फ्लोट ये सारी चीजें होंगी। दीपिका सेठी सेज ट्रू मीन्स वन बिकॉज इट डजेंट हैव वैल्यू, चलो एक नई न्यू डिक बनाते हैं, ठीक है, और उसमें ट्रू की रखी और फॉल्स वैल्यू रखी, आंसर बताओ क्या होगा? दीपिका सेठी, बिकॉज ट्रू इज अ कीवर्ड, नहीं साहिल दैट्स नॉट द लॉजिक बिहाइंड इट, वन एंड जीरो, दीपिका सेठी को मैंने कर दिया कंफ्यूज, बिकॉज ये होगा ट्रू एंड फॉल्स, सो दीपिका कैन यू इलैबोरेट क्यों ऐसा हुआ? यहां पे तो नहीं आया बट यहाँ पे ही ऐसा हो गया, दीपिका सेइंग सॉरी, चलो लेट्स नॉट गेट इनटू, तो ये एक आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, कल ये लोग आप मुझे बताओगे, तो आई अभी मैं इसमें नहीं डिटेल में जाऊंगा, ज्यादा कंफ्यूजन ना हो जाए, तो ये आप लोगों ने दिस इज समथिंग ऑफ दैट यू विल हैव टू ट्राई एट योर एंड एंड देन
understand. So this is a question for all of you, other than the assignment two. So we are having this higher order thinking type question. ठीक है? Dictionary में I did something तो ये हुआ and I did hear something तो ये हुआ. अब हमें देखो जैसा कि first day first line मेरी ये थी और first image भी यही है जो आपके assign जो इस notebook को मैंने share किया था वो यही था कि there are few things that work as you think और आप आसानी से कोड करते रहते हो but there are few things that don't work like you want या like you think. तो उसके पीछे का लॉजिक जब तक नहीं समझोगे यू वोंट बी एबल टू ड्वेल डीप इनटू द बेसिक्स ऑफ पाइथन और एनी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज एज सच. तो इसलिए हम लोग ये क्वेश्चन इस पे कल इलैबोरेट करेंगे. सो कमल यू वुड बी रिमाइंडिंग मी अबाउट दिस थिंग. ओके सो मूविंग फॉरवर्ड किसी को कुछ डाउट इसमें एनीवन कोई डाउट ये वाला क्वेश्चन ना पूछना बस और कोई डाउट नो हाँ आई वॉन्ट टू हेयर इट फ्रॉम एवरी वन. सर एक बार फ्रोजन सेट दोबारा से एक्सप्लेन कर दो. हाँ नॉट एन इश्यू. फ्रोजन सेट इज वेरी सिंपल. फ्रोजन सेट क्या होता है कहाँ गया ये रहा. सो जो सेट्स होते हैं जैसा कि लिस्ट और ट्यूपल होती है लिस्ट चेंज हो सकती है बट टपल जो है वो चेंज नहीं हो सकती. वैसे ही सेट्स और फ्रोजन सेट्स होते हैं. जो सेट हैं वो चेंज हो सकते हैं. आप सेट में आपने शुरू में इसको पहले तो डिफाइन कर दिया इसको इसको ये वैल्यू दे दी बट आप सेट में कुछ ऐड भी कर सकते हो. तो देखो ये जीरो हमने 10 ऐड किया था हमने एबीसी ऐड किया था बट फ्रोजन सेट जब आपने किसी को बना दिया तो इसमें आप कुछ एडिशन या कुछ डिलीशन नहीं कर सकते. सो दिस इज जस्ट लाइक टपल. आई होप इट क्लियर्स द डाउट. यस सर. ओके फाइन. सो नाउ मूविंग फॉरवर्ड आई वुड रिक्वेस्ट स्वाति मैम टू मूव फॉरवर्ड विद द प्रेजेंटेशन प्लीज. सर थैंक यू सो मच फॉर एक्सप्लेन इट वेरी नाइसली एंड इन डेप्थ. I hope everybody has understood the concepts. Now we are moving further with a new topic that is basically loops, right? So as you know, you have gone to a website as you, right? You are opening a browser and what is happening? You opened a website but you are not knowing that it is opening new tabs again and again. Ma'am, your voice is sounding like a robot. Yeah, it's breaking. Okay. Now it is clear. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Everybody? Okay, fine. We are moving further. Basically, I was telling ma'am, again a robot. Okay, let me do one thing. Is it clear to all? Yes, ma'am. Yeah. Shaleen? Yes, ma'am, it is. It is clear. Okay, fine. I was just telling you that when you open a browser, a new website, and you get trapped sometimes that new tabs get open. Suppose I open a new website and when I click on a link, it is opening new tabs again and again on my browser. So I get trapped on that website that it is going on infinitely opening new tabs. So that is basically infinite loop that is running on my browser. So what are loops? Loops are basically when you are repeating the things again and again. For example, my voice was not coming to you, so I'm repeating the same text again. So this repetition is called as loop, right? So loops are basically the things
when you repeat something again and again, or some pattern again and again, that is termed as a loop. Suppose I say you hello, hello, hello. So now I call, repeat it thrice. So that we said that I looped it thrice, right? Hope you have understood loops. Next, we will understand more about the loops in the next slide. So there are various types of loop. This is the first one. That is basically while loop. As you can see here, one thing which you have to remember in the loops that you have to mention here is condition. That when should the things should be repeated, and what I want to repeat. Obviously, two things I want. I want the system, or suppose robot is there, I want it to repeat hello 10 times, right? So I just want to know one thing, first of all, that what are the things or what are the instructions I want it to repeat? And next, how many times? That is basically a condition, right? So here, you can see on the syntax at the left, it is basically in the while you have to specify the condition that how many times the loop should run. So the first one is while loop. And in the previous class, I told you that here, you have to specify colon after the statement. So here, while statement we are using, we have to mention here the colon after the at the end. Then whatever you want it to repeat, for example, I want it to repeat hello, or I want it to repeat something else. Okay, so in that case, I want it to do something, then I want it to do something too. Then I will write all these things with the equal space, that is at equal indentation, right? That you can see on the right side. You are having what I am going to print here. I am going to print hello 10 times. So how many times I want the loop to run? I want the loop to execute 10 times. So this is, for example, hum baat karte hain, mere paas ball hai, wo mere haath mein hai yahan pe. That is at initial state. So initial state mein bolungi uski, suppose karo yahan pe distance mere se 1 ka hai, 1 meter ka hai, right? So I am saying it is at 1 meter. Now I have to throw it at distance of 10 meter, right? So initial value you have to store at in a variable that I am storing, start is equal to 1. That is, I am initializing the initial value, ki shuruaat kahan se karni, right? And I am telling in the condition, where final condition, that I have to reach till where. I have to throw this ball from 1 meter distance to the 10 meter distance, right? So I am telling it, start should be less than equal to 10. जब तक स्टार्ट की वैल्यू 10 से कम है या जब तक 10 तक नहीं हो जाती, तब तक आई एम सेइंग द लूप शुड गेट रिपीटेड, राइट? सो इन द लूप व्हाट आई वांट टू डू, द फर्स्ट थिंग आई एम मेकिंग अ प्रोग्राम टू प्रिंट हेलो 10 टाइम्स. सो आई एम प्रिंटिंग, आई एम राइटिंग द लाइन ओनली वंस, प्रिंट हेलो, राइट? एंड देन आफ्टर दैट, बिकॉज आई हैव टू मूव फॉरवर्ड, जैसे बॉल इज हियर, it has to move forward till 10 meter distance. So start should get incremented one by one. See, programming is not everything get automatically run. We have to do it one by one, right? So we are making the start value to reach from 1 to 10 by increase of step 1, right? So I'm writing here, increase the start by 1 in each loop, right? So here what happens, start value will be 1. Then it comes to the condition, it will say value of 1 is less than 10, condition is true. Remember this thing? It will check the condition, whether it is true or false. If the condition is true, then only the loop will get executed. If the condition is false, it will not go inside the loop. So the condition is true, it will come inside the loop. And how many statements are inside a loop? Please mention on the chat box. Please mention on the chat box. How many statements are there inside the loop? Only Amrit knows. Okay, fine. Yes. Because they are at same space, right? And inside a while loop. So I am saying that there are two statements inside a while loop. So whenever the condition is true, it will do both of these things. But first of all, it will print hello. Then it will increase the start. So, pehle value kitni thi start mein 1. Now it will become 2. Again, the loop will go up. Now, start value is 2. It will check 2 is less than equal to 10. Yes, it's true.
then it will again print hello, right? And again it will increase to 3, right? So on, and the loop will get executed, and assume now you have reached at 10. So 10 equal to 10, again it will print hello, and at the end start value will be, what will be the value of start after the loop gets completely executed? Yes, exactly true, Kamal. After the loop runs completely, the value of start will get 11. But how many times the hello is printed? How many times? 10. 10 times. So, hope you have understood the while loop. Next, we are modifying the while loop little bit in the next slide. Let us see that. See here. This is little bit things happen that while we are chatting on WhatsApp or somewhere else, right? What happens? You write hum, then the other person write hum again, and so on. It gets repeating. So if I want my program to repeat hum infinite times, so I said you, this slide is just some modification of the while loop, but we want our loop to run always, not to stop. So imagine, I want the loop to run always without stopping. जैसे हम start किया था loop, starting नहीं बताया था, loop होता गया, हम trap हो गए हैं, infinite चले जा रहे, तो loop is getting repeated, right? So here what is happening? We want this statement to be repeated infinitely. So what I have to take? I have to take one condition which will always be true. So I have to take a condition here which will always be true. So what I have done on the left, you can see here, I took a number num equals to 1, right? And what I did, I mentioned a condition num equal to 1. Check whether the number is equal to 1. If the condition is true, print hum. So now, number is modified anywhere or not? Can you tell me in the chat box, am I modifying this num anywhere in the program? No, right? So, value of num will always be remain 1, right? And this condition will always remain true. So, this will print infinite times hum on the screen. Are you getting? Kamal, do I say? Okay, you're getting what I'm explaining you. Yes or no? Whatever. Okay, good. Good. Others, please, this shows your attentiveness in the class, right? Yes, yes. Okay. So, we have completed our while loop. This is while loop. Now, I want Shalene to cover this. Then we will come to for loop. Okay, ma'am. Now, to start with looping. One second, yeah, let me share my screen. I hope I am clearly audible. Let me keep the chat window here. Okay, so when we need to repeat something, like we need to do something again and again, so what we do is, so what Python has provided us with is looping. Now let's see, we will add some text and we will write here looping. Great. Basically the idea behind looping is whenever we are in, like, let's say I want to say hello to anyone, so I know that people don't listen in one time. So the program, like let's say print wake up, this is a better example. So let's say your alarm is kept aside and it's again and again reminding you. So the computer has to print, or the mobile has to print, wake up. Now because the lockdown is going on and you haven't gone to your school or college or office since long, so it's difficult for it to wake up. So it won't be easy for someone to program this thing
how many times will he wake up? Who knows? Or if he we have he like he fix it that only 10 times the alarm should wake me up. So will I write print 10 times? No. What I will use is something known as a loop. So basically every loop that we will encounter in any language. So there are many things which we are covering in this course that applies to any language, you whether you learn JavaScript, whether you learn C, C sharp, C++ or Java. So these things would remain the same. The concepts, the underlying concepts would remain the same. Only the semantic means the semantics is the same. The syntax only changes when you like move from one language to the other language. And the requirement of the industry is you know one language or maximum two languages. So they don't want to know, they don't want you or don't expect from you that you would be knowing a plethora of language in every domain or aspect. It's just that you are well aware with the constructs of basic programming. So now I want to start looping. I want to just print wake up 10 times. What I'll do is, so there is something known as a counter. So so this is the famous counter variable which people use. So what I will do is it is initialized to zero. We can initialize to one as well, not an issue. So this is one. Okay, so this is our initialization phase. Okay, so this is initialization phase. For every loop in any language there will be three phases. The first one is initialization, then while. So while I is less than equal to 10. So this like if construct, while also expects a boolean value from this expression. Okay, so this would return either true or false because there is a comparison operator that we are using. So while I is less than 10, so it comes here, the Python execution, it starts from here, it sees, it assigns I as a variable with the data 1. Then it goes to this while loop. First of all, what happens is whenever we go into a loop, inside a loop, condition is being checked. So this is the second phase. We check the condition, whether we have to enter the loop or not. So initialization is done. I is one. Next is checking the condition. Then we go inside the loop. So when we are inside anything in Python, there has to be this colon as part of the syntax, and there has to be this indentation. These are two aspects that tell Python that you are inside any construct or any loop, any conditional statement, any function, any class. So indentation and colon both combined instruct Python or help Python with helping it know that the statements below, these are inside this construct. Now what I will do is when I'm inside the loop, I have to do something. So like in our scenario, what we were trying to achieve is I will do print wake up. And the third part, because I said there are three parts, the third aspect to any language is any programming language looping is the increment or decrement phase. Yeah. So here either we are incrementing or we are decrementing. So based on our requirement. Okay. So we check the condition I is equal to 1. Yeah, the condition is true. It goes inside the while loop. It prints wake up. Then what happens is I gets updated. The old value of I, this was 1. And now what I becomes? It becomes 1 plus 1, that is 2. Then it goes back. It goes back again to the condition phase. Now it, because as the name suggests, initialization. So this would happen only once, because like we initialize our variable once only. Then the condition that this happens every time. So each time we are inside the loop, we would be checking whether the condition is true or false. And the increment decrement as well happens every time whenever we are inside the loop. Yeah. So I becomes 2, we go to the condition checking phase. Yeah, 2 is less than equal to 10, true. Go inside the while loop, print wake up. I becomes 3, check again. So like this, it 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, till 10 it goes. So this is how we can just print wake up. So this can go till like
100 as well. So this has printed. So for someone who likes to snooze his alarm a million times, for those people, our loop has printed wake up 100 times. So Namrita is asking if we write while one, so this won't ever stop. So currently we won't do this. So with while one, I'll explain afterwards that what would happen. So let's take this one by one. Similarly, we can make tables of number. Yeah, definitely we can print tables till any number. So one more thing. What we can also do is I can print I here and I can do a comma. So what it will do is, so this also shows how many times it has printed wake up. So I can see, I'll just do this 10 times so that it comes inside the console. So it is visible inside the screen. Yeah. So 10 times it printed wake up. So this is the whenever we use comma inside print statement, तो क्या करेगा, जो पहली value है, जैसे i1 बना पहले, i2 बना, 3 बना, 4 बना, and जो second value है, so this is an integer every time and this is a string every time, तो इन दोनों को concat करके, इसको कहते हैं concatenation, इनके बीच में एक space डाल दिया उसने और उनको एक एक के बाद print करता गया, ठीक है? So is this clear to everyone? Yes sir. ओके ग्रेट. अब हम लोग एक नई चीज और देखते हैं. व्हाइल लूप ही यूज करेंगे बट अब व्हाइल लूप का एप्लीकेशन देखते हैं कि किस तरीके से वी कैन यूज व्हाइल सो दैट इट्स हेल्पफुल. ठीक है, एंटरिंग करेक्ट नेम. ठीक है, हमें यूजर से एक नाम लेना है और मैं तब तक नाम लेता रहूंगा. आई एम ऑल्सो लेट्स से स्ट्रिंजेंट इन दिस थिंग कि मैं तब तक नाम लेता रहूंगा जब तक यूजर नाम सही से नहीं डालता. अब सही क्या है वो मैं डिफाइन करूंगा. सी, अच्छा, हर लैंग्वेज में देर आर कॉन्स्ट्रक्ट, देर आर थिंग्स कि यूजर से इनपुट कैसे लेना है. तो पाइथन में हम इनपुट कैसे लेते हैं, जैसा कि बोला इनपुट लेना है तो इनपुट फंक्शन यूज करके. इनपुट के अंदर मैं जो भी लिखूंगा वो चीज यूजर को दिखाई देगी, जैसे नेम. अब क्या है, ये इनपुट जैसे ही देखा पाइथन ने, उसको समझ आ गया कि यहाँ पे यूजर कुछ डालेगा. अब यूजर क्योंकि इस प्रोग्राम का भी मैं ही हूं, तो मैंने अपना नाम डाला और नेम के अंदर क्या प्रिंट हो गया, मेरा नाम. तो अगर मेरे को कोई भी स्ट्रिंग इनपुट लेना है, स्ट्रिंग इनपुट लेने के लिए मैं इनपुट फंक्शन यूज करता हूं. अगर ये स्ट्रिंग की जगह मुझे इंटीजर इनपुट लेना होता तो कुछ नहीं करना, एंटर योर एज लेट से, तो कुछ नहीं करना है, इनपुट ऐसे ही यूज करना है जो वैल्यू आएगी. ये मैं देखूंगा, देखो एज लेट से अभी 20 डाल दी तो 20 एज आ गई. बट अगर मैं इसका टाइप प्रिंट करूंगा तो ये क्या होगा, क्या होगा, कौन बताएगा, चैट बॉक्स. स्ट्रिंग. वेरी नाइस चैट बॉक्स. ये सोप सीरियल्स की तरह जवाब आ रहे हैं हमारे पास, स्ट्रिंग. वेरी नाइस. तो हमारी जो मैंने एंटर करा, ओहो बिल्कुल गलत, मेरी गलती, टाइप को सही किया. हाँ, तो क्लास क्या आई, स्ट्रिंग. अब मेरे को ये स्ट्रिंग नहीं चाहिए, मेरे को क्योंकि मैं एज डाल रहा हूं, आई वॉन्ट टू बी एन इंटीजर. तो मैं क्या करूंगा, इंट फंक्शन इनपुट के बाहर बस इसको एनक्लोज कर दूंगा, रैप कर दूंगा इनपुट को. तो अब मैं जो एज 20 है, तो अब इनपुट क्या हुआ, इनपुट एज 20 हुई. शुरू में क्या थी, वो स्ट्रिंग थी. अब उसने देखा बाहर क्या है, इंट फंक्शन, मतलब इस स्ट्रिंग को 20 को इंटीजर में कन्वर्ट कर दो. इंटीजर में कन्वर्ट किया, क्या बन गया, 20, जो कि इंटीजर टाइप की वैल्यू है. और वो कहां स्टोर हो गई, नेम में. नेम का टाइप क्या है, इंटीजर. सो एज सिंपल एज दैट. अब वी विल गो टू कमल दुआ फ्लोट. कमल दुआ फ्लोट करना है तो फ्लोट यूज कर लो. ठीक, 20.20 फ्लोट. सो लाइक दिस वी कैन हैव, व्हाट इफ आई गिव, अमरीक इज आस्किंग व्हाट इफ आई गिव स्ट्रिंग इनपुट इन इंट. अमरीक अनम्यूट करके बोलना.
समझ नहीं आया मुझे क्वेश्चन. m equal to int input लिखाओ, उसके बाद में कुछ स्ट्रिंग वैल्यू दूं. क्या लिखाओ? नेम इक्वल टू int लिखाओ यार. हां और मैं स्ट्रिंग वैल्यू दूं इनपुट में. अच्छा एबीसी दे दूं? हां जी ये कह रहे हो ना. हाँ तो अब क्या है, एबीसी को वो इंटीजर में कन्वर्ट करने की कोशिश करेगा, बट क्योंकि वो एबीसी को नहीं कर पाएगा तो वो एरर दे देता है. ठीक है, तो मैं अगर यहाँ पे इंट लिखता हूँ तो हमेशा वही इनपुट दूंगा जो कि इंटीजर में कन्वर्ट हो सकती हो, 20 हो सकती है, 40 हो सकती है, ये सारी चीजें हो सकती है, -10 हो सकता है, बट ए बी सी नहीं हो सकता. या 10 ए अगर मैं गलती से इसको दे दूं तो ये एरर दे देगा, तो इसको हमें वैलिड वैल्यू ही देनी पड़ेगी. कोई अगर हमारे पास पाइथन में मीमो नहीं होता बिकॉज देर आर सम डेटा विच कैन कंटेन बोथ टेक्स्ट एंड नंबर. मीमो क्या है अमल? चलो ये क्वेश्चन कमल फिर से लिख देना, मैं तब तक ये करता हूँ. तो सबसे पहले हमारा ऑब्जेक्टिव है यूजर से हमें उसका नाम लेना है. नाम किस टाइप का डेटा होता है? नाम इंटी स्ट्रिंग होता है. तो सिंपली एंटर योर नेम. ठीक है, अब नेम ले लिया. अब वाइल मैं क्या करूंगा, मैं चाहता हूं जो नेम हो, अब कोई अपना नाम मेरे प्रोग्राम के साथ ऐसे छेड़ाछाड़ी ना करे, तो मैं चाहता हूं नेम शुड एट लीस्ट बी टू कैरेक्टर्स लॉन्ग. टू भी नहीं लेता हूं, तीन कैरेक्टर्स का तो किसी का नाम हो गई ना. और देर शुड बी नो स्पेशल सिंबल इन द नेम. ठीक है, ठीक है, नो स्पेशल सिंबल, नो डिजिट, ये तीन चीजें नहीं होनी चाहिए मेरे जो भी नाम आ रहा है. ठीक है, अब ये तीन चीजें नहीं होनी चाहिए, उसके लिए हमें क्या करना है, मैं यहाँ पे आपको लूप की सिग्निफिकेंस बता रहा हूँ. ठीक है, सबसे पहले तो एक फंक्शन होता है नेम डॉट, जैसे नेम डॉट करूंगा, ये देखो सारे फंक्शन आ गए जो मैं स्ट्रिंग के साथ कर सकता हूँ. अब मैं इनके अलावा भी कुछ फंक्शन हैं जो मैं यूज करूंगा, जैसे कि इज अल्फा. इज अल्फा सिंपली ये बताता है ट्रू या फॉल्स में, इज जिसके आगे भी लगाओगे वो हमेशा ट्रू या फॉल्स रिटर्न करेगा, कि नेम जो है वेरिएबल ये क्या अल्फा ही है, मतलब इसमें सिर्फ कैरेक्टर्स ही हैं, सिर्फ अल्फा ही है, अल्फा न्यूमेरिक तो नहीं है या कोई स्पेशल सिंबल तो नहीं है इसमें. और मेरी एक और कंडीशन क्या थी, लेंथ ऑफ नेम जो है वो एटलीस्ट 3 होनी चाहिए, तो ग्रेटर देन इक्वल टू 3 होनी चाहिए. अगर ये दोनों कंडीशन ट्रू हो गई तो क्या करना है मुझे बताओ, कौन बताएगा जल्दी जल्दी? प्रिंट. क्या प्रिंट? नाम प्रिंट कर दूं वापस, है ना? प्रिंट आगे चलो, प्रिंट नेम. तो मतलब लूप के अंदर लिखना है ये प्रिंट नेम कि लूप के बाहर लिखूं? अंदर, इनसाइड द लूप. मेरे पास 31 पार्टिसिपेंट्स हैं जिसमें से अराउंड 25 तो ऐसे होने चाहिए जो रिस्पॉन्ड करें. इनसाइड द लूप, इनसाइड द लूप, इनसाइड द लूप. वसुंधरा, तानेश, सुमित डैंग भी है. सुमित डैंग अभी तक क्रिकेट खेल रहे हो? स्नेहा, सरिता, स्नेहा सरिता आपका नहीं दिख रहा मुझे रिप्लाई. प्रभा है, किरण वर्मा. किरण वर्मा आर यू एबल टू अंडरस्टैंड एवरीथिंग? ग्रेट. इशिका या हिमांशी शर्मा, हिमांशी शर्मा आई एम अनेबल टू, यू हैव रिप्लाइड वेरी नाइस. आशीष वर्मा, आशीष वर्मा इज ऑल्सो देयर, वेरी गुड. ठीक है, तो इसी तरीके से सबने एक्टिव रहना है एंड यू हैव टू बी लाइक कोड अलोंग दिस सेशन एंड बी मेक इट इंटरेक्टिव लाइक दिस. हाँ, तो अब क्या था, इसको नेम को अंदर डालें
चलो आप लोग कह रहे हो तो डाल देते हैं, ठीक है। वाइल नेम इज अल्फा और उसकी लेंथ अगर 3 से बड़ी है तो प्रिंट नेम कर दो, तो नेम को प्रिंट कर दो, ठीक। अब ये लूप से बाहर कब आएगा? When would it be coming out of the loop? Initialization हो गया, this is the condition. And is there any increment decrement? ना, अब देखो मेरे को क्या करना है, अगर okay, Preeti is asking what will is alpha do, please repeat. Is alpha कुछ नहीं कर रहा, मैं आपको एक अलग से कोड करके भी दिखा देता हूँ, I'll do it here. So A B C, this is the string dot is alpha, ये क्या करेगा आपको true return कर रहा है, अगर मैं ABC 9 कर दूं तो ये क्या return करेगा, false करेगा, ABC at the rate कर दूं तो ये false करेगा. Is alpha का मतलब है सिर्फ alphabets ही होने चाहिए इस string के अंदर, so this is what is alpha means. और length का क्या मतलब है कि length क्या बताता है, length अगर मैं ऐसे use करूं तो बताएगा इस string की length कितनी है, कितने characters हैं इसके अंदर, तो लेंथ मेरी 3 से अगर ज्यादा है और यूजर ने इज अल्फा दिया है तो बिल्कुल सही है, मैं ऐसा ही इनपुट चाहता हूं. बट अगर उसने ये नहीं किया, उसने बदमाशी करी, तो मैं ये क्या करूंगा, नॉट लगाता हूं. अगर इनमें से एक भी कंडीशन फॉल्स हो गई तो मेरा इस लूप के अंदर जाना बनता है. नल कैरेक्टर को काउंट भी करेगा? नहीं, नल कैरेक्टर को नहीं काउंट करेगा, स्पेस को काउंट करेगा. सो स्पेस इज डिफरेंट फ्रॉम नल कैरेक्टर, स्पेस काउंट होएगा. नल कैरेक्टर ये होता है कुछ है ही नहीं, जीरो, बट स्पेस, स्पेस मींस कुछ है, डॉट स्पेस जो भी है, ठीक है. अब ये दोनों कंडीशन एंड मैंने इसलिए लगाया कि इसमें से अगर एक भी फेल हो गई तो इसका रिजल्ट क्या होगा, इसका रिजल्ट फॉल्स होगा. बट मैं चाहता हूं कि मैं इस लूप के अंदर तभी जाऊं जब इनमें से कोई एक फेल हो जाए, तो मैं बाहर नॉट लगा दिया, तो जो फॉल्स था वो ट्रू बन गया, ठीक है. अब जैसे ही मैं इस लूप के अंदर गया तो क्या होगा, मैं चाहता हूं वो फिर से नेम इनपुट करे. इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट यहाँ पे इसका ये मतलब हो गया. एंटर योर नेम अगेन, पहली बार तुमने शैतानी करी, अब फिर से नाम डालो. और ये डालता रहेगा नाम जब तक ये दोनों जैसे ही ट्रू हो गए, ये दोनों कंडीशन जैसे ही ट्रू हो गई, मतलब अल्फाबेट्स हैं और हाँ एंड क्यों लगाया वसुंधरा, बिकॉज वी वॉन्ट बोथ ऑफ दीज कंडीशंस टू बी ट्रू. अगर मैंने जैसे लिखा था कि नेम शुड हैव नो स्पेशल सिंबल नो डिजिट, वो मेरे को कैसे पता चल रहा है, इज अल्फा से, इज अल्फा जो भी बताया था, और तीन कैरेक्टर्स जितना उसमें तीन कैरेक्टर्स होने चाहिए नेम में, वो मेरे को इस कंडीशन से पता चल रहा है. तो अगर मैं और लगा दूंगा, लेट्स से मैंने और लगाया, चलो ये करके देखते हैं, अब इसको जब चलाएंगे तो और क्लियर हो जाएगा, ठीक है. अब मैंने नाम डाला SHALEN, क्या हुआ, प्रिंट हो गया, ठीक. अब शैतान आया हमारे, कोई कमल आया, कमल ने डाला अपना नाम, फैंसी कमल बन रहा था, हमारे सॉफ्टवेयर के साथ छेड़ा छाड़ी करना चाह रहा था और उसने कर दी. ये क्या हुआ, हम ये नहीं चाहते कि कमल ऐसा करके हमारे सॉफ्टवेयर में आगे बढ़ पाए, तो मैं क्या करूंगा. अब क्या दिक्कत हुई, इज अल्फा ये तो फॉल्स हो गया, बट लेंथ जो थी वो 3 से बड़ी थी इस स्ट्रिंग की, नेम की, तो क्या हुआ, ये इवेल्युएट हुआ. इसको एक बार मैं यहां से हटाऊं तो मैं यहां दिखाता हूं, वाइल के बाद क्या हुआ, नॉट लिखा है, ठीक है. नॉट के अंदर नेम डॉट इज अल्फा है नहीं, फॉल्स, बट और लेंथ ऑफ नेम, जो नेम स्ट्रिंग है इसकी लेंथ क्या है, 1 2 3 4 5, 5 इज ग्रेटर देन इक्वल टू 3, ट्रू, ये ट्रू बन गया. ट्रू और फॉल्स क्या होता है, ट्रू, और नॉट ऑफ ट्रू क्या होता है, फॉल्स. तो क्या हुआ, मेरा लूप से बाहर चला गया, जब वाइल ने फॉल्स देखा तो लूप के अंदर नहीं गया, बाहर चला गया. बट मेरे को क्या करना है, तब तक चलाते रहो जब तक कमल सही से अपना नाम नहीं डालता, तो इसलिए मैंने एंड यूज किया यहाँ पे. अगर मैं यहाँ पे ये करता कि एक तो कमल ने एट द रेट डाला
और लेंथ भी 3 की नहीं दी तो ये दिक्कत करेगा, कमल को कहेगा फिर से नाम डालो। बट मैं चाहता हूं कि कमल अगर ऐसा भी करे तो भी वो फिर से नाम डाले, सो इसलिए आई हैव टू पुट एंड। उस केस में क्या हुआ था, वाइल नॉट इज अल्फा फॉल्स, लेंथ 3 से बड़ी है नहीं, फॉल्स फॉल्स, ये दोनों फॉल्स हैं, फॉल्स और फॉल्स क्या होता है फॉल्स, और नॉट ऑफ फॉल्स क्या होता है ट्रू, तो वो अंदर चला गया। और अगर मैं यहाँ पे एंड लगा देता हूँ तो मेरा काम सही हो जाएगा, कैसे, कमल ने किया ये, फिर से डालो, क्यों, क्योंकि क्या हुआ, वाइल के अंदर नॉट के अंदर इज अल्फा फॉल्स एंड लेंथ 3 से बड़ी है ट्रू, ठीक है, बट ट्रू एंड फॉल्स क्या होता है, दोनों ट्रू होने चाहिए तभी यहाँ पे ट्रू होगा फॉल्स, नॉट ऑफ फॉल्स क्या होगा, फॉल्स का उल्टा ट्रू। चलो जी, तो अगर वाइल ट्रू है तो अंदर जाएगा, तो जब तक कमल अपना नाम सही से नहीं डालेगा ये लूप चलता रहेगा। अब कमल ने अपना नाम सही से डाला तो लूप से हम बाहर आ गए। समझ आ गया, किसी को कुछ डाउट इसमें? नेहा कुछ डाउट है? यह समझ आ गया? स्नेहा को नहीं समझ आया, कौन सा पार्ट नहीं समझ आया स्नेहा? लास्ट पॉइंट, ओके, कि हमने ये एंड क्यों यूज किया? यू कैन अनम्यूट स्नेहा एंड आस्क। तो ये एंड हमने इसलिए यूज किया स्नेहा बिकॉज वी वॉन्ट कि ये कंडीशन भी ट्रू हो और ये कंडीशन भी ट्रू हो। ये दोनों कंडीशंस जब ट्रू होंगी कि ये नाम जो है वेरिएबल, इसके अंदर जो डेटा है, जो स्ट्रिंग है, वो एक तो अल्फाबेट से बनी होनी चाहिए, ठीक है, और दूसरी चीज उसकी लेंथ जो है वो 3 से बड़ी होनी चाहिए। अगर ये दोनों कंडीशन ट्रू हो जाती है तो मेरे को ये लूप चलाने की जरूरत नहीं है। बट अगर इनमें से एक भी फॉल्स होती है तो मेरे को ये लूप चलाना है। मोर देन 2 कंडीशन, कमल कितनी भी आ सकती है। तो स्नेहा आपको समझ आ गया? नहीं आया तो यू कैन एनीवेज अनम्यूट एंड टेल। अच्छा, अब आई वांट कि मैं पहला वाला जो ये नाम, ये देखो मेरे को अच्छा नहीं लग रहा है, इनपुट 2 बार यहां भी आ रहा है इनपुट, यहां भी इनपुट आ रहा है, तो मैं इसको मॉडिफाई करके क्या कर सकता हूं? What I will do is, while true, ये infinite loop जो मैम ने दिखाया था, while true से क्या होता है, मतलब ये loop चलाते रहो, मैंने initialization phase को skip कर दिया, initialization phase skipped, सीधा condition पे आ गया, condition क्या हुई, true हुई, condition check करी, चलो loop के अंदर आओ, loop के अंदर क्या करना है, name is equal to, ये क्या हो गया, name is equal to input, enter your name, okay, अब अगर name dot is alpha and length of name 3 से बड़ी है। अब देखो हमने कल if पढ़ा था, if क्या करता है, वो भी वैसे while की तरीके के, यहां से उसको boolean value return होती है, तो ये condition उसने check करी कि अगर नाम alphabet से बना हुआ है और लेंथ जो है वो 3 से बड़ी है स्ट्रिंग की, तो क्या करना है, हमें इससे बाहर आना है, लूप से बाहर आ जाना है। लूप से सीधा अगर बाहर आना है आपको किसी भी टाइम किसी भी स्टेटमेंट पे, तो आप ये कीवर्ड ब्रेक यूज करते हो। ब्रेक क्या करता है, लूप को ब्रेक कर देता है, इट ब्रेक्स द लूप, जंजीर को तोड़ने के लिए वी यूज ब्रेक, ठीक है। ये जो प्रोग्राम था मैंने और सिंपल कर दिया, छोटा सा कर दिया और अच्छे से समझ भी आएगा। अब देखते हैं, फिर से कमल ने फिर बदमाशी करी, कमल ने डाला ये, फिर से डालो, कमल ने सिर्फ के डाला का, फिर से डालो। पहली बार उसने क्या किया, देखो लेंथ तो 3 से बड़ी थी बट उसने स्पेशल कैरेक्टर्स बीच में डाल दिए जो कि हमें नहीं पसंद आए। फिर उसने क्या किया, अब स्पेशल कैरेक्टर्स बीच में नहीं डाले बट लेंथ 3 से बड़ी नहीं दी। तो अब जब कमल अपना सही से नाम डालेगा तभी वो आगे
नाम पूछना बंद करेगा, ठीक है? यहाँ पे इक्वल टू कर देता जैसा कि पहले किया था। इसमें किसी को कुछ डाउट? ब्रेक इज जस्ट दैट कि आप जब भी लूप से बाहर आना चाहते हो, जैसे लेट से आई इज इक्वल टू जीरो वाइल आई इज लेस देन इक्वल टू टेन इफ आई इज इक्वल टू फाइव ब्रेक। इसका आउटपुट बताओ जल्दी। साहिल भाटिया ने सही चीज पकड़ी, बाकी सारे बढ़ते जा रहे हैं। इनिशियलाइजेशन हुआ, कंडीशन चेक हुई, आई कभी अच्छा, वैसे मैंने जीरो से स्टार्ट किया था तो सबने वन से पहले तो स्टार्ट किया, सो दिस शोज द कॉन्सेंट्रेशन। इनिशियलाइजेशन जीरो से हुआ, ठीक है? सबसे पहले चेक हुई कंडीशन, कंडीशन चेक हुई बट इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट तो कहीं हुआ नहीं, तो आई हमेशा क्या है, जीरो ही है। अंदर जाएगा जीरो रहेगा, आई लूप खत्म होगा फिर से यहाँ आ जाएगा, लूप खत्म होगा फिर से यहाँ आ जाएगा। इसको चला के देखूंगा तो ये आपके साथ बहुत बार होगा जब आप लूपिंग के असाइनमेंट करोगे, ये देखो जीरो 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 रुक ही नहीं रहा, तो इसको दबाओगे जैसे ही ये स्टॉप वाले सिंबल को, तो ये नोटबुक को वापस सांस लेने का थोड़ा सा टाइम मिलेगा और अब ये रुक जाएगी। तो ये देखना कितने जीरो हो गए, इनफाइनाइट जीरो इसने प्रिंट कर दिए, रुक मतलब ये रुकेगा ही नहीं, करता जाएगा। सो व्हाट वी विल हैव टू डू इज आई प्लस इक्वल टू वन। अब क्या होगा, आई जीरो है, प्रिंट करो आई को बढ़ाओ, आई वन हो गया, टू हो गया, और हर बार ये कंडीशन भी चेक हो रही है, आई फाइव तो नहीं है। आई जैसी फाइव होगा यहाँ पे देखो हम पहुंचेंगे, आई जब फोर होगा प्लस हुआ यहाँ पे वन, आई फाइव हुआ जैसे ही तो ब्रेक हो गया, मतलब ये वाला जो लूप है इससे बाहर आ गए और हमने सिर्फ जीरो से फोर तक ही प्रिंट किया। तो जीरो अंदर गए, चेक किया, ठीक है, प्रिंट किया, बढ़ाया आई को, आई बन गया वन, चेक किया इफ आई फाइव तो नहीं है, नहीं है, इसके अंदर नहीं जाएंगे, वापस वाइल में ऊपर गए, आई क्या बन गया वन, वन दस से छोटा है, प्रिंट करो टू बनाओ, नहीं है, चेक करो प्रिंट करो थ्री बनाओ, नहीं है, चेक करो प्रिंट करो फोर बनाओ, नहीं है, चेक करो प्रिंट करो फाइव बनाओ, आई फाइव है, हाँ ब्रेक कर दो लूप। ब्रेक हमेशा सबसे अपने ऊपर वाले लूप को ढूंढता है, चाहे कहीं भी ब्रेक होगा, अगर अच्छा खाली ब्रेक अगर कहीं भी लिख दोगे बिना लूप के तो वो एरर देगा, ब्रेक आउटसाइड लूप। ब्रेक हमेशा एक लूप के अंदर होना चाहिए और जिस लूप के अंदर है उसको जैसे ही ब्रेक होगा ये कंडीशन आएगी, ये स्टेटमेंट पे पहुंचेगा पाइथन, तो लूप से बाहर आ जाएगा, ठीक है? इसमें किसी को कुछ डाउट? नो सर। ग्रेट। ऐसे ही ब्रेक के साथ होता है एक कंटिन्यू, ब्रेक का उल्टा कंटिन्यू। अब मैं क्या कर सकता हूं, कंटिन्यू क्या करता है, जैसे कंटिन्यू आता है तो वो नीचे कहीं नहीं जाएगा, लूप का जो बाकी का पार्ट है वो छोड़ के सीधा कंडीशन वाले पे वापस पहुंच जाता है। इसका आउटपुट कौन बताएगा? चलो साहिल भाटिया सेइंग इट विल स्किप फाइव। साहिल भाटिया आप गलत हैं, मुझे पहले से बता दो। जीरो से सिक्स, नेहा सेइंग ओनली सिक्स, और बाकी लोग कुछ आउटपुट आएगा इसका? ओके, समवन सेइंग फाइव नहीं आएगा। तानिश सेज, सरिता सेइंग नो आउटपुट, नम्रता सेइंग विदाउट फाइव, वेरी नाइस। वसुंधरा सेइंग जीरो टू सिक्स, आउटपुट नहीं आएगा। कमल सेइंग, स्नेहा सेइंग सेवन, स्नेहा ने ऊपर सिक्स बोला नीचे सेवन एट नाइन लिख दिया। पुष्पिका ने सब कुछ प्रिंट कर दिया, वेरी नाइस। अच्छा, अनूप भाटिया ने सिक्स से पता नहीं क्यों स्टार्ट किया,
बिकॉज इंक्रीमेंट नहीं है तो कुछ आउटपुट, हाँ कमल वेरी नाइस पॉइंट आपने पकड़ा है, इंक्रीमेंट नहीं है बट अब देखो क्या होगा, ये 4 तक आउटपुट तो आया बट मेरा लूप रुका नहीं है, एग्जीक्यूशन चलता ही जा रहा है, चलता ही जा रहा है, चलता ही जा रहा है। ये देखो इसको मेरे को बंद करना पड़ेगा वरना ये नोटबुक हैंग हो जाएगी। अब क्या हुआ, इसको देखो जीरो था, कंडीशन चेक हुई, चलो आई फाइव है नहीं, इसके अंदर नहीं जाएगा, इफ के अंदर प्रिंट करेगा आई क्या प्रिंट हुआ जीरो, ऐसे ही 1 2 3 4 तक गया, ठीक है 4 तक चले जाते हैं हम लोग, 4 तक हमें समझ आया, चेक हुआ 5 जब बनाइए, नहीं 4 पे चलते हैं, चलो 4 इज लेस देन इक्वल टू 10 ओके, 4 इक्वल टू 5 नहीं इसमें नहीं जाएगा, प्रिंट 4 प्रिंट हो गया, आई इक्वल टू 5 ठीक है, 5 10 से छोटा है बहुत बढ़िया, आई क्या बन गया 5, तो 5 इज इक्वल टू 5 यस वेरी ट्रू। कंटिन्यू क्या करता है, मैंने क्या कहा था सीधा कंडीशन चेकिंग फेज पे चला जाता है, तो यहां से सीधा चला गया कंडीशन चेकिंग पे, तो अब क्या हो रहा है आई फाइव है, यहां से ऊपर गया नीचे आया, आई फाइव है 5 इज इक्वल टू 5 हाँ कंटिन्यू, चलो फिर ऊपर चला गया, तो ये खुद एक लूप में फंस गया, तो हमारा बेचारा लूप खुद एक लूप में फंस गया, तो ये बहुत बुरा हुआ इसके साथ, और आप लोगों के साथ ऐसा ना हो तो इसलिए कंटिन्यू को सोच समझ के हम लोग यूज करते हैं। अब इसमें आप देखोगे सब कुछ प्रिंट हो रहा है, बट अगर मैं प्रिंट को यहाँ लगा दूं तो क्या होगा, जब 5 होगी आई की वैल्यू, देखो इसमें 5 नहीं प्रिंट हुआ, जब वैल्यू 5 होगी तो 5 इज लेस देन इक्वल टू 10 हाँ, आई को क्या बनाओ सॉरी 4 पे कर देगा ये, क्योंकि हम इंक्रीमेंट पहले कर रहे हैं, यहाँ पे आई क्या है 4, 4 इज लेस देन इक्वल टू 10 ट्रू, आई क्या बन गया अब आई इज इक्वल टू आई प्लस 1 मीनिंग आई इज इक्वल टू 5, आई 5 बन गया हाँ, अब देखो क्या आई 5 है वेरी ट्रू, अब क्या करो अंदर जाओ कंटिन्यू कंडीशन वाली चेकिंग पे वापस चले जाओ, नीचे नहीं जाएगा, नीचे कुछ नहीं कवर करेगा, सीधा यहाँ पे पहुंच जाएगा, अब 5 इज लेस देन इक्वल टू 10 हाँ, आई को क्या करो प्लस करो 6, क्या आई 6 इक्वल टू 5 है नो, कंडीशन में जाएगा नो, प्रिंट करो 6, तो ऐसे सिर्फ 5 नहीं प्रिंट हुआ बाकी सब कुछ प्रिंट हुआ, ठीक है समझ आ गया, कुछ डाउट किसी को? नो सर। 11 क्यों आया, 11 इसलिए आया क्योंकि ये लूप 0 से 10 तक चला, जब आई 10 था तो पहले इंक्रीमेंट हो रहा है फिर प्रिंट हो रहा है इसलिए 11 आया, पहले प्रिंट होता अगर और फिर इंक्रीमेंट होता तो 10 तक ही प्रिंट होता, बट पहले क्योंकि इंक्रीमेंट हो रहा है, आई क्या था 10, 10 इज लेस देन इक्वल टू 10 यस, तो 10 को कर दो 11, आई बन गया 11, इफ के अंदर तो जाएगा नहीं और यहाँ प्रिंट हो गया 11, तभी देखो 0 नहीं प्रिंट हुआ, हमने 0 से शुरू किया था, सबसे पहली वैल्यू 0 नहीं प्रिंट हुई बट 1 से लेके वैल्यूज 10 ही प्रिंट हुई हैं बट 1 से लेके 11 तक, ठीक है अब आ गया समझ। चलो अब इसके बाद हम लोग एक और टॉपिक करेंगे, कंटिन्यू और ब्रेक एक साथ यूज कर सकते हैं, हाँ विनव वी कैन यूज कंटिन्यू, जैसे लेट से यहाँ पे मैंने 5 पे कंटिन्यू कर दिया और इफ आई इज इक्वल टू 8 तो मैं ब्रेक कर दूँ तो क्या होगा, अब आउटपुट जब 8 पे आएगा तो 8 के बाद कुछ नहीं प्रिंट होगा और 5 पे कंटिन्यू हो जाएगा, मतलब 5 तो प्रिंट नहीं हुआ और 7 के बाद इसने प्रिंट करना भी छोड़ दिया क्योंकि जैसे ही आई 8 बना था तो नीचे नहीं गया, लूप से बाहर आ गया, तो आई नो आज हम लोगों ने ज्यादा चीजें कवर करी हैं
लूपिंग कवर कर ली है, कलेक्शंस कवर कर लिए हैं, बट एक और टॉपिक आज कवर करेंगे, उसके बाद आराम से चैन की नींद सबको अच्छे से थका के आएगी, ठीक है? सो आई वुड रिक्वेस्ट स्वाति मैम टू प्लीज कैरी फॉरवर्ड. Okay, I hope file is all covered and break and continue is also covered. So now we are going to understand the another type of loop, that is basically for loop, right? See, for example, you are you want to go from here to Delhi, not currently, but later on you want to go from here to Delhi. So either you can go by metro, either you can go by car, but the thing is you are traveling. Right, purpose is same, right? So same thing here, either you want to print hello 10 times by while loop, or either you can print the hello 10 times by for loop. The thing is that you want to repeat the things again and again, so you can use any kind of loop, whether you want to use while loop or whether you want to use for loop. Only thing is the difference is in the syntax, that how you want to specify. For example, if you can see here your variable is I, that you want to say the loop should go from 0 to 10. So here I want to quote one word here. In mathematics, you have heard about the range. Two things you have heard in maths. One thing is domain and another is range. For example, you have a variable x. If I say x value is going from 0 to 10, then I will say value range is from 0 to 10. And suppose in your class, roll numbers are from 1 to 31. So I will say the range of roll numbers is from 1 to 31, right? So range is basically a set of values that it basically returns. So same here, like you can see here on the right side that you have a function print. So print is a predefined function. Another example Shaleen quoted is input function. Input function is again an inbuilt function which helps you to take the value from the user, right? Am I audible properly? Can you hear my voice? Yes, ma'am. Okay. If you get any doubt in between, you can ask, right? So there are many predefined functions in Python. One you have seen here, print, right? If you want to display something. If you want to take value from the user, you can use input function, right? So third function here is range. Range function takes two input. One is the starting value and the ending value. जैसे मैंने आपको बताया roll numbers class में कहाँ से है 1 to 31, right? So I am specifying कि 1 to 31 सारे roll numbers हैं. So same here मैं यहाँ पे बोल रही हूँ range is from 0 to 10. But remember here in Python range function return the number from 0 to the last number -1. Means अगर मैंने 0 to 10 बोला है तो it will return me a list of numbers which will contain 0 to 9. It will exclude the last number, right? So here I want my loop to go on until this range is covered, right? So I value is starting from 0 to 9, right? Like in while loop, you go from 1 to 10. Either you go from 1 to 10, either you go from 0 to 9. The main thing is you have to see how many times your loop is running. So for example, it is not compulsion that you should start from 1 or you should start from 0. You can start the loop from 101 also. But the thing is how many times you want that work to be done. So if I am starting the loop, I loop from 101 to 110. How many times the loop will go? If I say here range 101 to 110, how many times the loop will run? Tell in the chat box how many times the loop will run. Any guesses? Good, Ritik. Anybody else? Yes, Ritik is right. If I am saying the range should go from 101 to 110, I said last number is excluded. So it will go from 101 to 110. 9, right? So here I am saying for loop should go
आई शुड लाई विद इन दिस रेंज फ्रॉम 0 to 9 राइट एंड इट विल प्रिंट हेलो टिल दैट रेंज कंडीशन इज सेटिस्फाइड. So let us come to the flowchart on the left. You have studied the flowchart in your 10th and 12th, right? So flowchart is using a decision box. So you how for loop is taking a decision? It is checking a condition whether I have reached the last element or not. In 0 to 9, the last element is 9. So it is watching that whether I have reached the last element. If I have reached, yes, then loop will end. If I have not reached the last element, it will go to execute inside code. And one thing more is there. After running the code of the for loop, it will go back above and it will check the condition again, whether it is the last element or not. If it is the last element, then it will stop. If it is not, then again loop will go on. Similarly, here on the right side, jab tak I ki value 0 se 9 tak hai, tab tak ye loop chalta rahega. And jaise hi 9 pe aayegi, it will right. So this we have covered with the concept of for loop. Please move to the next. This already Shaleen has covered. I just want to add one thing here. When you are using break and continue, remember this thing. The break is just like you apply a brake of a car. I want to stop the loop at this point of time. For example, your loop is going from 1 to range is 1 to 11. So how many times the loop is running? Anybody in chat box? 10 times. 10 times. Good. And the values are? I values are from? Be specific. 1 to 10. Yes, good. So I values are from 1 to 10. And in the between, when it reaches 5, I'm saying apply the brake. So when the brake is applied, the loop will stop. It will not move further. Now, on the continue part, if I say, I range is from 1 to 11. Now I am saying if I is equal to 5. Now the loop is running. But when it will get 5, it will just not go downwards. It will move upwards. Right? Like you can say skip. On I equals to 5, it will not do move to downwards. It will just skip that 5 part. Then it will move to the 6. So the output already Shaleen has shown. I just want to tell you the advantage of break and continue here. So we have covered the loops. Next. Ma'am, can you please explain continue again? Okay, fine. One thing here, I want to ask you, right, on the continue. What is the range of I here? 1 to 11. No, I told you 11 is excluded. So 1 to? 1 to 10. Right. So the I loop, for loop will run from 1 to 10. So suppose करते हैं, मैं एक-एक करके step wise करते हैं, I की value initially है 1. अब loop will enter inside. Now it will check the condition whether I equal to 5. Condition will be get false and it will go to else. So it will print I. What is the value of I at this point of time? Anybody? 1. Right, at this point of time, value 1 will be printed. Now the loop will go up. I value will become 2. So it will print 1, 2, 3, 4. But when it will come to 5, it is saying if I is equal to 5, then continue. Continue means it is because condition has got true. It will not go downward. At this point of I, jaise you say continue pe pahuncha, wo loop niche nahi jayega. Wahi se hi ऊपर की तरफ redirect हो जाएगा and it will increment the I value to 6. Are you getting? Who asked me this to repeat again? Yes, ma'am, got it. What's your name? Ma'am Pushpika. Is it clear now? Yes, ma'am. So can you tell me the output of this program? 1 to 5. 5 will be printed? No, ma'am. So why you are saying 1 to 5? Tell me the output of continue code. 1, 2, 3, 4. That's it. 1, 2, 3, 4? Yes. No. You have not understood. 5. Ma'am, 5 pe toh wo phir aap keh rahe the na wo continue hoga lekin wo print nahi hoga. Achha, continue means yes, Sahil Bhatia is perfect here. It is basically skip. For example, I am saying
1 to 10 are my 10 numbers. And when I am reaching 5, I have to just skip that number. I have to move to the next number, right? So it will print 1 to 4 and then it will print 6 to 10. Is it clear now? Yes, ma'am. And what is the output of the break part? 1, 2, 3, 4, 5. 5 will be printed? Yes, ma'am. Who is there? Name, please. Bachi, 1 to 4 will be printed. 5 pe to jaisi hi aapka aaya, break lag gaya. So 5 pe to kuch bhi kaam nahi hoga. Are you getting or not? Yes, ma'am. Clear? Okay, let us move to the next part. Ma'am, I have a doubt. Yes, you can ask. Ma'am, is loop mein if I equal to 5 continue, else print. जब आई फाइव वाली कंडीशन ट्रू हो जाएगी अगर हम कंटिन्यू ना भी लिखें तो एल्स में तो जाएगा ही नहीं. यस इफ यू वांट टू अवॉइड इट यू कैन सिंपली यस यू कैन रिमूव दिस एल्स एंड यू कैन राइट सिंपली प्रिंट आई देन आल्सो इट्स फाइन. या फिर हम कंटिन्यूस अगर कंटिन्यू ना लिखें तो क्या होगा अगर इफ वाला खाली छोड़ दें तो कैसे बच्चे एक बार दोबारा बोलना. अगर हम इफ आई इक्वल टू 5 के बाद कंटिन्यू हटा दें कुछ भी ना लिखें तो ये एरर आएगा. Because I want to tell you one thing here. In Python, interpreter gives you error if you do not write any line in the if part. ठीक है अगर आपको कुछ भी नहीं लिखना तो आपको एक सिंपल एक लाइन लिखनी पड़ेगी pass is a keyword that indicate there is no line in this block of code. So instead of continue word you have to write a word pass if you do not want to write any of the code in that block of code. Are you getting? Yes, ma'am. Thank you. Understood? Yeah. Okay. Any other doubt? Any other doubt? Okay. Let us move further. So we should move to the execution part or the memory reference? What? Should we move to the execution part or the memory reference? No. Yes. We have to move to the Google Colabs. Okay. Right. Okay. Great. Yeah. Yes. You can proceed. Okay, man. Thanks a lot. So quickly we will cover this for thing. So अभी हम लोगों ने देखा था while उसी तरीके से for काम करता है. Just that for loop it expects an iterable as part of the object जिसपे उसे iterate करना है. क्या होता है जैसा कि मैम ने बताया range एक function है. Range 10. Range 10 क्या रिटर्न करता है? एक लिस्ट रिटर्न करता है एक तरीके से या एक iterable रिटर्न करता है. अभी आप ये समझ लो कि 0 से लेके 9 तक ये जाएगा. ठीक है अगर मैं इसको लिस्ट में कन्वर्ट करूँ तो मैं इसको लिस्ट में कन्वर्ट करके देख सकता हूँ कि क्या रिटर्न हो रहा है 0 से 9 तक. तो रेंज फंक्शन ने क्या रिटर्न किया? एक iterable रिटर्न किया जो कि एक लिस्ट में कन्वर्ट करके मैंने देखा 0 से 9 तक. और मैं लिस्ट को भी यूज कर सकता हूँ. अगर मैं ये रेंज ना लिखूं तो मैं ये भी लिख सकता हूं और फॉर लूप को चला सकता हूं. सो दिस इज आल्सो पॉसिबल फॉर आई इन दिस प्रिंट आई. सो दिस इज वेरी मच वैलिड. तो इसने 0 से 9 तक प्रिंट कर दिया. अब मेरे को क्या है इतना लंबे ये मेरे को 9 की जगह अगर ये 90 तक होता तो मैं ये लिखता नहीं एक एरे नहीं बनाता. व्हाट आई वुड डू इज इंस्टेड मैं रेंज फंक्शन यूज करूंगा और 90 तक ये चला जाए. 90 तक जाने के लिए मैं कहाँ से 1 से स्टार्ट करना है 0 से नहीं करना. बाय डिफॉल्ट 0 से होता है 1 से. और रेंज फंक्शन के अंदर जब हो एक सेकेंड आप अगर इस पर वो करोगे तो यू कैन यूज लेट मी सी 0 से. हाँ जैसे ही आप इसमें कॉमा यूज़ करोगे ये आपको पूरा रेंज फंक्शन के बारे में क्या क्या चीज़ें हैं ये सब आप देख सकते हो. क्या एक्सपेक्ट कर रहा है एक स्टॉप ऑब्जेक्ट एक्सपेक्ट करता है और स्टार्ट स्टॉप और स्टेप भी दे सकते हो. ठीक है तो रेंज फंक्शन में हम मैं ये भी कर सकता हूँ कि मैं दूँ रेंज 1, 10 और लिस्ट लेना पड़ेगा क्योंकि ये सॉरी एक आइटरेबल रिटर्न करता है. तो क्या आ गई 1 से 9 तक. ठीक है अगर मैं इसका टाइप दूँ क्या आउटपुट आएगा कौन बताएगा मुझे? अभी तो कुछ भी नहीं आएगा. अब क्या आएगा? चलो जी ट्यूपल टपल और अमरीक से इट्स वुड बी अ टपल
एंड एनीवन एल्स, इसका आउटपुट क्या होगा? लिस्ट होगा कमल सेज, और कोई? आई हैव नॉट गॉट द आंसर एज ऑफ नाउ. दीपिका अगेन सेज लिस्ट. सब लोग कुछ तो लिख दो. नम्रता लिस्ट. ओके सो अब मैं अगर इसको दिखाऊं तो मैंने जैसा कहा था रेंज फंक्शन एक रेंज करके डेटा टाइप होता है, डेटा टाइप नहीं एक आइटरेबल टाइप होता है, ये वही रिटर्न करता है. इसको हमें अगर लिस्ट यूज करना है तो लिस्ट में कन्वर्ट करना पड़ेगा. जैसे मैं अगर आर अगर रेंज लू 10 तक और टाइप ऑफ आर देखूंगा, दिस वुड बी सिमिलरली हमारा रेंज. मेरे को अगर इसको लिस्ट की तरीके के कन्वर्ट करना, मैं कन्वर्ट कर सकता हूँ इसको टपल में भी कन्वर्ट कर सकता हूँ, इसको लिस्ट में भी कन्वर्ट कर सकता हूँ. तो आर मेरा क्या बन गया, अब वो वाले ब्रैकेट्स आने लगेंगे, ये टपल वाले ब्रैकेट्स आने लगे. इसको मैं लिस्ट में भी कन्वर्ट कर सकता हूँ, 0 से लेके 9 तक एक लिस्ट में कन्वर्ट हो गया. इसको मैं सेट में भी कन्वर्ट कर सकता हूँ, तो 0 से लेके 9 तक का एक सेट बन गया. इसको मैं डिक्शनरी में भी कर सकता हूँ, बट ये होगा नहीं. क्यों नहीं होगा? ये आप लोग तो उसके लिए हमें कुछ और करना पड़ेगा. तो इसमें हम नहीं कंफ्यूज होते हैं, हम क्या कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते. सिंपल रेंज फंक्शन जो है इट एक्सपेक्ट्स अ स्टार्टिंग पॉइंट, अगर नहीं दोगे तो वो जीरो लेगा. देखो लिखा है स्टार्ट्स डिफॉल्ट टू जीरो, तो मैं अगर 1 देता हूं और देन एंड क्या है एक स्टॉप दूंगा, स्टॉप से एक पहले रुक जाएगा. एंड आई कैन ऑल्सो गिव अ स्टेप. स्टेप का क्या मतलब है, कौन बताएगा इसका आउटपुट क्या होगा इस रेंज का? क्या क्या आएगा आउटपुट में? वसुंधरा आस्किंग डिक्शनरी क्यों नहीं कर सकते है? तो वसुंधरा ये अगली क्लास में बताएंगे व्हेन वी वुड बी डीलिंग विद डिक्शनरी. नमन से इंक्रीमेंट, हाँ इसका आउटपुट पूछा है. एंड वेरी राइटली तानिश हैज सेड स्टेप का मतलब है कि दो दो स्किप करते जाओ. पहले 1 लो, 1 के बाद क्योंकि स्टेप फंक्शन 2 है तो मतलब सेकेंड एलिमेंट पे चले जाओ 3, फिर 2 है तो सेकेंड एलिमेंट पे चले जाओ मतलब 5. अगर मैं इसको 3 कर दूंगा तो ये एवरी थर्ड एलिमेंट पे जाएगा. 1 पे गया, फिर थर्ड एलिमेंट क्या आया इसके बाद 2, 3, 4 इसका थर्ड एलिमेंट आ गया. फिर 4 के बाद 5, 6, 7 इसका थर्ड एलिमेंट आ गया. फिर 7 के बाद 8, 9 क्योंकि 10 तक तो जाना नहीं, 10 से एक पहले तक जाना है तो ये रुक गया. ठीक है, सो दिस इज रेंज फंक्शन. तो रेंज 10 प्रिंट आई हमने देख लिया. और अब इसकी जगह मैं क्या यूज कर सकता हूँ, लिस्ट भी कर सकता हूँ, मैं टपल भी कर सकता हूँ. टपल भी कर लिया मैंने यूज. ये सब आइटरेबल्स हैं, कोई भी कलेक्शन ले लो. मैं डिक्शनरी भी कर सकता हूँ, सॉरी सेट भी कर सकता हूँ. और डिक्शनरी करूंगा तो डिक्शनरी भी हो जाएगी. अब एक और चीज, इसमें मैं स्ट्रिंग भी यूज कर सकता हूँ, ABCD. तो स्ट्रिंग भी एक आइटरेबल होता है. अब आइटरेबल क्या हुआ, मतलब स्ट्रिंग का हर एक कैरेक्टर एक एक करके आइटरेट करता है मेरा फॉर लूप. तो पहले आई क्या बना, 1, फिर आई बना बी, फिर आई बना सी, सॉरी पहले आई बना ए, फिर बी, फिर सी, फिर डी. सो लाइकवाइज उसने प्रिंट कर दिया. अब देयर इज वन स्पेशल फीचर, अगर आपको कुछ कंफ्यूजन हुआ हो, सो यू कैन यूज दिस स्पेशल फंक्शन. अगर आपको कोई ऑब्जेक्ट लाया है, आपको चेक करना है कि क्या मैं इसके ऊपर आइटरेट कर सकता हूँ, तो ये डबल अंडरस्कोर आइटर और उसके बाद फिर से डबल अंडरस्कोर, सो डबल अंडरस्कोर आइटर एंड अगेन डबल अंडरस्कोर. अगर मैं ये यूज करता हूँ और ये एग्जिस्ट करता है, कुछ रिटर्न कर रहा है, तो मतलब इसका एक ये एक आइटरेबल ऑब्जेक्ट है. ठीक है, अगर इसकी जगह मैं ये यूज करूं अपनी लिस्ट के आगे डॉट लगा के ये यूज करूं, तो मतलब ये एक आइटरेबल ऑब्जेक्ट है. ठीक है, अगर मैं सिर्फ 1 ले लूं, लो एक इंटीजर है, इंटीजर क्या आइटरेबल ऑब्जेक्ट है? एरर दे देगा, नहीं इंटीजर एक आइटरेबल ऑब्जेक्ट नहीं है. आइटरेबल ऑब्जेक्ट्स वही होते हैं जिनके ऊपर आप आइटरेट कर सकते हो, मतलब जिनको एक एक करके आप जिनको यूज कर सकते हो, मतलब वो हमेशा एक कलेक्शन होगा, या तो कलेक्शन ऑफ कैरेक्टर्स या जो हमने आज कलेक्शंस पढ़े उनमें से कोई भी हो सकता है. ठीक है, तो ये हम लोगों ने फॉर लूप समझा. अब एक छोटा सा प्रोग्राम देख लें फॉर लूप में. फॉर लूप में अगर मेरे को वही ब्रेक कंटिन्यू कुछ भी करना है तो सिंपली
फॉर आई इन जो है इनका सिंपली यही मतलब है कि जो ये कलेक्शन है जो ये इटरेबल ऑब्जेक्ट है इसके अंदर जाओ एक एक करके 1 2 3 4 5 इसके अंदर जाओ एक एक करके मेरे को एक समझो बनाना है टेबल टेबल ऑफ नंबर यहाँ पे मैं नंबर देता हूं और मेरा प्रोग्राम उसकी 10 तक टेबल रिटर्न करेगा तो प्रिंट अब देखो मैंने क्या किया ये टेबल ऑफ नंबर इक्वल टू 7 मतलब 7 की टेबल चाहिए मुझे ठीक है अब आई का इनिशियलाइजेशन फेज क्या है इनिशियलाइज ये इस आइटरेबल की पहली वैल्यू से होता है जो भी होगा पहला यहाँ पे 1 है तो इससे इनिशियलाइज हो गया कंडीशन क्या है वो इस आइटरेबल के अंदर ही रहेगा इनका यही मतलब है 1, 2 या 10 तक इसी के अंदर रहेगा इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट फॉर लूप खुद कर देता है हमें नहीं करना पड़ता जैसे ही लूप एंड होता है ये कोलन के बाद इंडेंटेशन जैसे ही ये लूप एंड हुआ ये प्रिंट के आगे आया कुछ भी नहीं मिला लूप मतलब एंड हो गया तो आई की वैल्यू खुद ही अपडेट होके 1 के बाद खुद ही 2 बन जाएगी इस तरीके से व्हाइल में हमें जो अलग अलग चीजें करनी पड़ती थी इसलिए फॉर लूप आया फॉर लूप ने हमारी वो सारी चीजें एक लाइन में कर दी इंक्रीमेंट भी यही हो रहा है कंडीशन भी यही चेक हो रही है इनिशियलाइजेशन भी यही हो रहा है सो दैट्स व्हाई फॉर लूप हम एक स्टेप और आगे बढ़े अब क्योंकि हमें टेबल ऑफ नंबर यहां से पता चल रहा है कि किस नंबर की टेबल हमने करनी है प्रिंट तो टेबल ऑफ नंबर 7 की टेबल प्रिंट करो तो 7 को पहले 1 से मल्टीप्लाई करो 2 से करो 3 से करो करते करते ये आ गई उसकी टेबल अब यहाँ पे 7 की जगह 8 करूंगा तो ये आ गई 8 की टेबल यहाँ कर दू 84 83 तो 83 की टेबल तो इस तरीके से किसी भी नंबर की टेबल अब और देखते हैं टेबल ऑफ नंबर मैं चाहता हूँ इनपुट एंटर दी नंबर यूजर से ले लूँ इनपुट और उसको क्योंकि ये इंटीजर एक्सपेक्ट कर रहा हूँ स्ट्रिंग नहीं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ इनपुट बाय डिफॉल्ट स्ट्रिंग ही रिटर्न करता है तो मैंने उसको इंटीजर में कन्वर्ट कर दिया इस कन्वर्जन को कहते हैं टाइप कास्टिंग का मतलब सिंपली टाइप चेंज कर दिया डेटा टाइप पहले जो स्ट्रिंग था उसका डेटा टाइप इंटीजर कर दिया तो अब मैं यूजर से मांग रहा हूँ तो यूजर ने इनपुट किया टेबल प्रिंट करो 234 की और आउटपुट आ गया 234 की पूरी टेबल सो दैट्स इट फॉर दी फॉर लूप इसमें किसी को कुछ डाउट I think Swati ma'am, we can break for today. Yes, I think they should learn this and practice more because programming is more of practice. You are learning, but you need to practice more side by side, right?